Hey everyone. Hello. Hey guys, welcome back. Welcome to Vedantu Z channel. How are you all? Especially my 2022 janta, jitne bhi log 11th through 12th moving hai, फटाफट पहले chat box पे हल्ला मचा दो और attendance mark कर दो and we are going to start our very first lecture of 12th standard and that is electrostatics. Very nice, very nice. Welcome guys, welcome, welcome, welcome once again. Good, तो कौन कौन आ गया क्लास में? I can see हरिप्रिया, पंकज, अवधूत, SH, हर्षित, दिया, तोरण, रोहित, अविराज, very good. कार्तिक is here. Okay, now the names are moving past. Hi Anmol, hello युवराज, अजय, पायल, सयन, हिमांशु, हर्ष कुमार दुबे, then we have अर्जुन भाई, अर्ज्यूस भाई, दोस्त कैप्टन मोगैम्बो गब्बर, लव यू. अरे यार, अमेजिंग नेम, लव यू टू. सो गाइस, आई होप ऑल ऑफ यू आर डूइंग फाइन, है ना? सब लोगों ने पहले के दोनों लेक्चर्स लगाए हैं, मेरा मतलब है केमिस्ट्री और मैथ्स. आज से दो दिन पहले हम लोगों ने सेशन स्टार्ट किए थे. दिस इज वी जेई एलीट लाइव, दिस इज द नेम ऑफ द बैच दैट यू ऑल आर पार्ट ऑफ, राइट एवरीवन? अपने सारे फ्रेंड्स को बता दो कि चाहे पैंडेमिक चल रहा हो, चाहे हम हमारे स्कूल ना जा पा रहे हो, पर हमारी जो जेई प्रेपरेशन है वो रुकने वाली नहीं है, राइट एवरीवन? तो इसीलिए हम लोगों ने अपना 12th स्टैंडर्ड का जो जेई पोर्शन है उसे स्टार्ट कर दिया है इस वीक से. ऑलरेडी मैथ्स और केमिस्ट्री के सेशंस हो चुके हैं, आज पहला सेशन होने वाला है, दैट इज व्हाई दिस इज L1. ये तुम्हें बताएगा बेसिकली कि सेशन नंबर कौन सा है. तो आज लेक्चर नंबर 1 है फॉर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एंड दैट इज व्हाट वी आर गोइंग टू स्टार्ट टुडे, राइट एवरीबॉडी? आई होप ऑल ऑफ यू आर रेडी फॉर दिस, सुपर डुपर रेडी, राइट एवरीवन? फॉर पीपल हु आर न्यू ऑन द चैनल, let me start off quickly with my introduction. So guys, this is me, your Suri sir. I am a BTech from IIT Bombay and on this channel my students call me Mogambo and they call themselves Mogambians because when you guys will crack the examination of JEE, Mogambo khush hoga, right everyone? So next year hame JEE crack karna hai. 2022 ki jo janta hai, hamara exam maan ke chalte hain ki January mein hoga, kitni baar hoga wo to abhi nahi jante hum log, but definitely do baar to hoga hi hoga and we are going to crack this examination in January itself. Very nice. Good. तो बच्चों, अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लेना ताकि जितने भी सेशंस हम लोग लेने वाले हैं तुम्हें वो सारे सेशंस लाइव मिलें. और बहुत बेसिक सी एक इन्फॉर्मेशन है जो वापस से याद दिला देता हूँ, बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि ये जो सेशंस होने वाले हैं तुम्हें हर रोज एवरीडे, ओके, एवरीडे एट 1:30 PM you have to be on the channel. This is your VJ Elite Live. ये sessions जो हो रहे हैं, these are happening every day at 1:30 PM. यहाँ पे हम क्या क्या चीजें कर रहे हैं वो वापस से repeat करता हूँ. We are doing theory and concept. This is basically what we call as Aadhaar, right everyone? Then you guys in each and every session, you guys will have your daily practice problems which we call as tapas, ठीक है? सारे DPPs जो होंगे, they will have answers and solutions also except for today. आज का जो session है, उसमें मैंने solutions नहीं डाले हैं to keep you guys surprised for it. But next time onwards, all the DPPs will also have the answers, correct answer and the solutions also, ताकि तुम लोग easily सारी चीजों को solve कर पाओ. Okay, right everyone, cool. Uske alawa, we will have previous year questions, which is going to be our manthan. Ye hum log jab cheeze puri theory complete kar lenge, fir DP bhi discuss karenge, and then we'll have PYQs, and finally you guys will have your mock tests. Okay, mock test mein hum log kya karne wale hain? Mock test mein hum log subject wise, you know, JEE pattern pe on YouTube we are going to give the test, which is going to be Parak. ठीक है, तो this is the plan of action that we are following for this batch. Thank you. Yes, everybody. तो ये terminology से धीरे-धीरे हम लोग और ज़्यादा familiarize होते चले जाएंगे, but basic चीज़ें याद रखनी है. Yes, ATM plus Parak, ऐसे भी याद रख सकते हो. This is ATM and then P, ATM P हम लोग करने जा रहे हैं. ठीक है, everyone. Very good. तो सब लोगों को plan of action clear है. I hope जितने भी लोग live देख रहे हैं इस समय, सबने video को like कर दिया है.
गाइस आई कैन सी 162 स्टूडेंट्स आर वाचिंग राइट नाउ एंड ओनली 100 लाइक्स आ गए, तो फटाफट पहले एक काम करो, अपने हाथों की मेमोरी को रिफ्रेश करो, वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, फटाफट कॉल एवरीबॉडी बिकॉज़ वी आर गोइंग टू स्टार्ट, ठीक है। तो गाइस दिस इज वन YouTube बैच व्हिच वी आर रनिंग, लेकिन अगर जब तक तुम अपने फ्रेंड्स को बुला रहे हो, एक बहुत कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनको ये चीजें नहीं पता है, इफ यू गाइस वांट टू अटेंड आवर प्राइवेट सेशंस, पर्सनल सेशंस, जहां पे तुम्हें और भी ज्यादा पर्सनलाइज्ड अटेंशन मिले, और यू कैन से दैट जो चीजें यूट्यूब पे रह जाती हैं, मिसिंग होती हैं, वो सारे गैप्स को भी अगर हम कवर करना चाहें, तो यू गाइस कैन कम ऑन वेदांतु जोन प्लेटफॉर्म, जहां पे एक क्लास के अंदर we have multiple features which help you prepare for JEE examination. Quickly, I'll make you go through that. Right, everybody? Meanwhile, तुम लोग वीडियो को लाइक करो, अपने फ्रेंड्स को भी फटाफट से बुला सकते हो, and pay attention to this part quickly. आगे जाएंगे उसके बाद में. So guys, Vedantu का जो platform है, which we call as Wave, when you attend the classes, देखो, मैं तुम्हें बताता हूँ किस तरह से वो दिखाई देता है, है ना? I'll show you a quick video. ये video जो है, वो मैं दिखाता हूँ तुम्हें. बहुत छोटा सा video है, और मैं explain भी करता हूँ कि क्या exactly Vedantu platform है, और how basically it is an amazing platform for students to crack the examinations like JEE, और किसी भी exam की preparation के लिए सबसे best platform है. In fact, it's our own make in India platform, patented platform of Vedantu. So guys, this is how Wave platform looks like. यहाँ पे you can see जैसे अरविंद कालिया सर तुम्हें दिखाई दे रहे हैं, ऐसे हर एक teacher वहाँ पे दिखाई देते हैं, who's your master teacher, right everyone? The master teachers are visible there. But apart from your master teachers, you will have a lot of class teachers also in the classes. क्लास टीचर्स का काम है जब मास्टर टीचर किसी कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने में बिजी हैं और तुम्हारे जो डाउट्स हैं उन्हें उस समय आंसर किया जाए, इसके लिए क्लास टीचर्स आर देयर सो दैट योर डाउट्स डू नॉट गो अननोटिस्ड एंड अनआंसर्ड, ठीक है। तो क्विकली मैं ये वीडियो तुम्हें दिखाता हूं, तुम्हें बहुत जल्दी जल्दी एक्सप्लेन भी करता हूं क्या होता है, किस तरह से प्लेटफॉर्म एक अमेजिंग प्लेटफॉर्म है, ठीक है। तो देखो इस तरीके से टीचर्स जो है, दिस इज द प्लेटफॉर्म वेयर स्टूडेंट्स विल बी एबल टू सी थिंग्स, दिस इज वेयर स्टूडेंट्स इंटरैक्ट विद द टीचर्स। तो यहाँ पे देखो अरविंद कालिया सर जैसे एक कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन कर रहे हैं, दिस इज वेयर वी आर सॉल्विंग द कॉन्सेप्ट, पीडीएफ के फॉर्म में वो सारे नोट्स तुम्हें मिलते हैं, वी कीप ऑन आस्किंग योर फीडबैक की चीजें समझ में आ रही है या नहीं समझ में आ रही है, येस और नो के फॉर्म में यू गाइस गिव द लाइव फीडबैक। किसी भी स्टूडेंट को हम अनम्यूट कर सकते हैं, वीडियो ऑन कर सकते हैं, उनके डाउट्स लिए जाते हैं, एंड देन वी कीप ऑन इंटरैक्टिंग ताकि वो गैप जो है वो फिल किया जा सके। इन क्लास क्विजेस होते हैं और उन क्लासेस के क्विजेस में तुम लोग पार्टिसिपेट करते हो और कितने परसेंट बच्चों ने करेक्ट आंसर दिया, गलत आंसर दिया वो, एंड फाइनली अ लीडर बोर्ड इज बीइंग आल्सो फॉर्म देयर, राइट? यस यस यस। सो दिस इज हाउ द एंटायर सेशन हैपेंस एंड डजंट एंड विदाउट अ फीडबैक। तो तुम लोग एक फीडबैक देते हो विच हेल्प्स अस एनालाइज द सेशन, इंप्रूव इट इन फ्यूचर फर्दर। तो क्लास के दौरान तो डाउट्स होते ही हैं, क्लास के बाहर भी तुम अपने डाउट्स पूछ सकते हो ऑन Vedantu's own डाउट ऐप, जहां पे तुम अपने डाउट्स के फोटोज लेके वीडियोस बना के पोस्ट करते हो, एंड वी गेट बैक टू यू विद द करेक्ट आंसर्स एज़ वेल, ठीक है। नॉट जस्ट दैट, सीबीटी बेस्ड टेस्ट आप दे सकते हो, और सिर्फ टेस्ट नहीं देते हो, तुम्हें उसकी एनालिसिस भी मिलती है, तुम्हारी परफॉर्मेंस कितना परसेंट तुम एक्यूरेट हो, कितना तुमने पेपर अटेम्प्ट किया, कितना टाइम लिया ओवरऑल सब्जेक्ट वाइज, एंड इन comparison to the entire class, average के comparison में तुम किस तरह से perform कर रहे हो, that is also something that you get to know, okay everybody, and that is the reason why you see these tall orange towers, these are Vedantu results, 10th standard में, 12th standard में, JEE advance में, that is the reason जो बच्चे Vedantu platform पे पढ़ते हैं, they outperform the national average of any other institute, and that has been the trend over the years. So guys, अगर join करना है तो इसका लिंक जो है दैट इज अवेलेबल इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स ऑफ दिस वीडियो, ठीक है। टुवर्ड्स द एंड आई विल शो यू हाउ कैन यू डू दैट एज वेल, और बाकी चीजें भी मैं बताऊंगा। अब हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा पहला चैप्टर, दैट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। इफ यू ऑल आर रेडी, यस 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 यस, आई ऑल्सो टेक द सेशन ऑन Vedantu's प्लेटफॉर्म, ओके गाइज, परफेक्ट। सो आर यू गाइज ऑल रेडी? गाइज इफ यू ऑल आर रेडी, कम ऑन, राइट यो इन द चैट बॉक्स, और उसके बाद में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं पहला चैप्टर, एंड दैट इज आवर चैप्टर ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। अगर चैट बॉक्स अगर देख पा रहे हो तो फटाफट से चैट बॉक्स पे स्टार्ट राइटिंग यो इन द चैट बॉक्स एवरीवन। वेरी गुड वेरी गुड। हाउ मेनी लेक्चर्स फॉर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स? बहुत सारे लेक्चर्स हैं, डू नॉट वरी, हम पूरी चीजें कवर करेंगे, कोई भी चीज अनटर्न नहीं रहने वाली है, कोई भी स्टोन अनटर्न नहीं रहेगा, पूरा सिलेबस हम लोग कंप्लीट करेंगे और बहुत सारी चीजें, ठीक है एवरीवन, कूल, ऑसम।
चलो बच्चों तो स्टार्ट करते हैं. देखो दिस इज द फॉर्मल बिगिनिंग ऑफ 12th स्टैंडर्ड. एक ओवरऑल पिक्चर वापस से यू नो एक बर्ड्स आई व्यू में तुम्हें दे देता हूँ एग्जैक्टली हो क्या रहा है पूरे फिजिक्स में व्हेन वी आर थिंकिंग अबाउट 11th एंड 12th सिलेबस और यू कैन सी द जेईई सिलेबस इन जनरल. सो व्हेन वी लुक एट फिजिक्स फॉर 11th प्लस 12th यू नो दैट पूरी फिजिक्स को अगर हम डिवाइड करते हैं तो ब्रॉडली हम उसे 5 यूनिट्स में डिवाइड कर लेते हैं. फर्स्ट इज मैकेनिक्स, देन यू हैव थर्मोडायनेमिक्स. ये दोनों यूनिट्स तुम ऑलरेडी 11th स्टैंडर्ड में पढ़ के आए हुए हो. अब तुम जो पढ़ने जा रहे हो दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रोडायनेमिक्स. ओके एंड देन यू विल हैव अनदर यूनिट कॉल्ड एज ऑप्टिक्स एंड फाइनली अ यूनिट कॉल्ड एज मॉडर्न फिजिक्स. ठीक है बच्चों, तो ये चीजें तुम 12th में पढ़ने वाले हो. नाउ मैं सिर्फ नाम नहीं बताना चाहता हूं, मैं तुम्हें एक आइडिया देना चाहता हूं कि एग्जैक्टली हम किस एस्पेक्ट में फिजिक्स को डिवाइड कर रहे होते हैं. सो व्हेनेवर यू आर स्टडीइंग एनीथिंग रिलेटेड टू मैकेनिक्स, ये जो डिवीजन तुम देख रहे हो स्पेशली यहां तक, दिस इज बेसिकली द पार्ट ऑफ क्लासिकल फिजिक्स. क्लासिकल फिजिक्स में जो ब्रॉड क्लासिफिकेशन हम लोग करते हैं ऑफ डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स, इट इज ऑन द बेसिस ऑफ द टाइप ऑफ एनर्जी विच इज इन्वॉल्व इन द बैकग्राउंड ऑफ दैट पर्टिकुलर यूनिट. सो व्हेन वी टॉक अबाउट मैकेनिक्स, मैकेनिक्स के किसी भी सिचुएशन को जब हम सॉल्व करते हैं स्टार्टिंग फ्रॉम काइनेमेटिक्स, लॉज ऑफ मोशन, रोटेशन, मोशन, फ्लूइड मैकेनिक्स, एनीथिंग दैट यू स्टडी, इन द बैकग्राउंड यू हैव पोटेंशियल एनर्जी प्लस काइनेटिक एनर्जी, यानी कि टोटल एक मैकेनिकल एनर्जी जो है वो बैकग्राउंड में हमेशा रहती है. परफेक्ट, राइट? यस उज्जवल, थैंक यू. यस एवरीबॉडी, तो जो भी चीजें हम लोग पढ़ रहे होते हैं, एवरीथिंग दैट यू हैव स्टडीड इन मैकेनिक्स हैज मैकेनिकल एनर्जी इन द बैकग्राउंड. ठीक है, उसके अलावा थर्मोडायनेमिक्स में यू नो दैट इट्स हीट विच इज द फॉर्म ऑफ एनर्जी वर्किंग इन द बैकग्राउंड. यस एवरीबॉडी, परफेक्ट. देन अब जो हम लोग करने जा रहे हैं इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, कैन एनीवन टेल मी, कैन यू गाइस टेक अ गेस एंड टेल मी व्हाट इज द फॉर्म ऑफ एनर्जी विच विल बी इन्वॉल्वड इन द बैकग्राउंड व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट इलेक्ट्रोडायनेमिक्स. यस ऋषभ, यस अमेजिंग, परफेक्ट. अक्षय, यस गुड, वेरी गुड. तो यहां पे इलेक्ट्रिकल फॉर्म ऑफ एनर्जी बैकग्राउंड में आने वाली है और ऑप्टिक्स में लाइट एज द फॉर्म ऑफ एनर्जी हम लोग बैकग्राउंड में देखने वाले हैं. ठीक है बच्चों, क्योंकि ये क्लासिकल फिजिक्स थी वहां पे एनर्जी के फॉर्म में डिवीजन हो रखा था. देन यू विल हैव मॉडर्न फिजिक्स विच इज समथिंग नॉट सो मॉडर्न कि हम पिछले 4-5 साल की फिजिक्स को स्टडी कर रहे हैं. दिस इज ऑल्सो लाइक 400-500 ईयर्स ओल्ड फिजिक्स जहां से हम लोग बात कर रहे होते हैं. तो मॉडर्न फिजिक्स में हम लोग जो बातें करेंगे दैट इज अबाउट थिंग्स विच आर रिलेटिवली वेरी स्मॉल, कैन नॉट बी परसीव्ड बाय ह्यूमन सेंसेस. तो बहुत एंड में इसके बारे में हम लोग एटॉमिक स्ट्रक्चर, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, रेडियो एक्टिविटी, सेमी कंडक्टर्स, इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे. ठीक है, तो बहुत लंबी जर्नी अभी हमें तय करनी है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से लेकर मॉडर्न फिजिक्स तक की. आई वॉन्टेड टू गिव यू गाइज एन आइडिया कि हम कर क्या रहे होते हैं पूरे 11th प्लस 12th स्टैंडर्ड में. ठीक है, तो अब तक जब हम मैकेनिक्स और थर्मोडायनेमिक्स पढ़ रहे थे तो ऑब्जेक्ट्स विद मासेस, ऑब्जेक्ट्स विच वर गेटिंग हीटेड अप और वर कूलिंग डाउन इज व्हाट वी वर स्टडीइंग. अब जब हम लोग इलेक्ट्रोडायनेमिक्स स्टार्ट कर रहे हैं तो पहला चैप्टर जो तुम देखने जा रहे हो दैट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक्स. ओके, परफेक्ट, ऑसम. तो स्टार्ट करते हैं गाइस इलेक्ट्रोस्टैटिक्स. सबसे पहले इस वर्ड को स्प्लिट करते हैं और समझते हैं कि एग्जैक्टली इलेक्ट्रोस्टैटिक्स क्या चीज है. When we talk about electrostatics, this is basically combination of two words. One is electra, the other one is static. Electra word is representing charge. Static word is something that we already understand is at rest. मतलब ये, इस chapter में जो भी चीजें हम पढ़ने वाले हैं, they are going to be related to a charge. मतलब पूरी electrodynamics as a unit जब हम लोग study करेंगे, तो कहीं ना कहीं background में charge या तो रेस्ट पे होने वाला है या फिर चार्ज मूव करने वाला है, एक्सेलरेट करने वाला है, यूनिफॉर्मली मूव करने वाला है. दैट इज व्हाट इज गोइंग टू हैपन व्हेन वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द यूनिट ऑफ और द चैप्टर ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स. ठीक है एवरीवन, सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू डू. वी आर गोइंग टू स्टडी द चार्ज व्हेन दे आर एट रेस्ट. ठीक है बच्चों, परफेक्ट. एंड इन दिस व्हाट इज गोइंग टू हैपन इज समथिंग व्हिच इज वेरी सिमिलर टू things that you have studied in gravitation.
So in gravitation, what we used to study about gravitational force, gravitational field, gravitational potential and potential energy, right? यहाँ पे क्या हो जाएगा? This is where you will be dealing with electric force, electric field, electric potential, okay? And all of these things, वहाँ पे वो सारी चीजें because of mass arise हो रही थी, यहाँ पे ये सारी चीजें because of charge arise होने वाली हैं, ठीक है? Everyone, cool, okay, perfect, great, ठीक है? रोहित सरजे, बहुत देर से तुम एक doubt पूछ रहे हो, जरा मैं clear कर देता हूँ उस चीज को. तुम्हारे भाई का लेक्चर ऑलरेडी एक हो चुका है बच्चा, ठीक है? यूट्यूब पे जाओ, ये चैनल है, इस चैनल पे जाके व्हेन यू विल लुक एट द प्लेलिस्ट, दिस इज द प्लेलिस्ट दैट यू आर लुकिंग फॉर, यहां चले जाओ. भाई का लेक्चर ऑलरेडी एक हो चुका है, तो आज पहला लेक्चर फिजिक्स का चल रहा है. रोहित सर जे, इज दैट क्लियर टू यू? रोहित सर जे, इज दैट क्लियर टू यू? थैंक यू. ओके, चलो गाइस स्टार्ट करते हैं, आगे की चीजों के बारे में बात करते हैं. तो हम लोग बेसिक चीजें हमेशा ध्यान में रखेंगे. इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वो चैप्टर है जहां पे चार्जेस रेस्ट पे रहने वाले हैं, एंड वी आर गोइंग टू स्पीक अबाउट बिकॉज ऑफ स्टैटिक चार्जेस द फोर्सेस विच आर बीइंग अप्लाइड ऑन ईच अदर, द फील्ड विच इज जनरेटेड बाय अ चार्ज, द इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल एनर्जी एंड द पोटेंशियल विच विल बी क्रिएटेड, एंड डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स आर ऑल्सो गोइंग टू बी डिस्कस बिकॉज ऑफ दैट. ओके एवरीबॉडी, कूल, ऑसम. अब फंडामेंटली पहले ये समझते हैं कि चार्ज आखिर आता कहां से है, वेयर एग्जैक्टली द चार्ज कम्स फ्रॉम, राइट? तो ऑब्वियसली द ओरिजिन हैपेंस इनसाइड एन एटम. दिस इज समथिंग दैट वी नो, मे बी थोड़ा सा आइडिया फ्रॉम केमिस्ट्री ऑलरेडी, राइट एवरीबॉडी? सो वी नो दैट अ टिपिकल फंडामेंटल यूनिट ऑफ मैटर दैट इज एटम, इट हैज द टू पार्टिकल्स विच कैरी द प्रॉपर्टी विच वी कॉल एज चार्ज, राइट एवरीवन? So we have a typical structure of atom where we have nucleus, which we say is positively charged, and we have electrons which are revolving around the nucleus, which are negatively charged. Okay, cool, everybody. What is important to understand that fundamentally when we speak about the charge, this is how the charge should be understood. चार्ज क्या है? देखो बिल्कुल वैसे ही जैसे कि हम लोग मास के बारे में बात करते थे, बहुत ध्यान से सुनना. व्हेन वी यूज्ड टू स्पीक अबाउट मास, मास इज अ फंडामेंटल थिंग विच एग्जिस्ट विद एवरी ऑब्जेक्ट, राइट एवरीवन? एंड बिकॉज ऑफ अ मास, एनी अदर मास कैन ऑल्सो एक्सपीरियंस अट्रैक्टिव फोर्स, यूज टू गिव अस द आइडिया ऑफ ग्रेविटेशन. यहां पे जब हम चार्ज के बारे में बात करते हैं तो चार्ज जो है दैट इज बेसिकली हैज टू बी सीन एज अ पावर, it has to be seen as a property, as an entity of an object. So, जैसे ये एक object है, तो इस पे ऐसा imagine करो कि not mass, but something which comes over it, because of which this object can attract or repel any other object, unlike the masses, unlike gravitation. यहाँ पे possibility of attraction, possibility of repulsion, दोनों exist करती है. So, it is the property, okay, of matter, which will give you or the object the ability to repel or attract any other nearby object. Yes, so it is a fundamental property, definitely. Okay, so guys, unlike masses, charges will have polarity, duality hogi. Duality ka matlab hai, do alag-alag nature hai. One is positive charge, another is negative charge. अच्छा एक बात का ध्यान रखना, पॉजिटिव चार्ज का मतलब अच्छी बात होना नहीं है, नेगेटिव चार्ज का मतलब गलत या कोई नेगेटिविटी होना नहीं है. इक्वल यू नो टाइप ऑफ बिहेवियर है, इट इज ओनली द यू नो द अपोजिट नेचर ऑफ द टू चार्जेस बिकॉज ऑफ विच वन ऑफ देम हैज बीन कॉल्ड पॉजिटिव, द अदर वन बाय चांस हैज बीन कॉल्ड नेगेटिव. ठीक है एवरीवन, परफेक्ट, राइट? द SI यूनिट ऑफ चार्ज, आई एम श्योर यू मस्ट हैव ऑलरेडी नोन दिस, it is called coulombs, okay, represented by capital C. charge on an electron and proton agar yaad rakh sakte ho to bahut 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 hi acha hai. charge on a proton is 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb, and charge on an electron is just opposite of that, minus 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. itna chota value of charge hame dikhai deta hai, okay? daily ka time table bahut simple hai praveen, har roz 1:30 yahan pe hum log milte hain, ठीक है? फिजिक्स विल हैपन वेंसडे एंड सैटरडे, कूल, रोज मिलेंगे, यस, एवरीडे एट 1:30. सो गाइस,
बात करते हैं बेसिक प्रॉपर्टीज ऑफ चार्जेस के बारे में। अब तक हमने ये देख लिया कि चार्ज की हम लोग पूरा डिस्कशन जो है दैट इज रिवॉल्विंग अराउंड द चार्ज। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में हम स्टैटिक चार्जेस के बारे में बात कर रहे हैं। चार्ज कहां से ओरिजिनेट हो रहा है वो हमें समझ में आ गया, फंडामेंटली इट इज कमिंग फ्रॉम एटम। एंड बिफोर वी स्पीक अबाउट हाउ ऑब्जेक्ट्स आर गिवन चार्जेस, किसी भी ऑब्जेक्ट को हम चार्ज करते कैसे हैं, उसके बारे में बात करने से पहले हमें कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज है चार्ज की वो पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। एंड द फर्स्ट वन इज द एडिटिविटी ऑफ द चार्ज, किस तरह से हम चार्जेस को ऐड करते हैं। सेकंड वन विल बी क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, एक्सप्लेन करूंगा एक एक चीज, डोंट वरी। एंड थर्ड वन इज कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। ठीक है एवरीवन, कूल, ऑसम, चलो तो आगे जाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एडिशन और एडिटिविटी ऑफ चार्जेस। तो देखो चार्ज जो है इट्स बेसिकली अ स्केलर क्वांटिटी, जस्ट लाइक मासेस इफ आई हैव मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स। जैसे कि सोचो यहां पे अगर एक वेइंग मशीन में मान लेता हूं जहां पे मैं अलग अलग ऑब्जेक्ट्स को प्लेस करता जा रहा हूं, तो मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स को जब हम प्लेस करते चले जाते हैं तो टोटल मास हम कैसे लिखते थे, सिंपली बाय एडिंग एल्जेब्रिकली द वैल्यूज ऑफ द मासेस ऑफ ऑल ऑफ देम। ठीक है, सिमिलरली जब हम लोग बात करते हैं चार्जेस के बारे में तो चार्जेस के केस में भी सिचुएशन इज गोइंग टू बी सिमिलर। द टोटल चार्जेस ऑफ द सिस्टम इज ऑब्टेन्ड बाय सिंपली एडिंग ऑल द चार्जेस एल्जेब्रिकली। ओके एवरीवन, एल्जेब्रिकली वी आर गोइंग टू एड एवरी ऑब्जेक्ट व्हिच हैज चार्ज, द चार्ज व्हिच इज प्रेजेंट ऑन ईच एंड एवरी ऑब्जेक्ट। ठीक है एवरीवन, बट यस पोलैरिटी का ध्यान रखते हुए हम लोग ऐड करेंगे। अगर मान लो यू हैव मल्टीपल चार्जेस प्रेजेंट इन द सिस्टम Q1, Q2, Q3, Q4, Qn, डिपेंडिंग अपॉन देयर पोलैरिटी हम लोग उन्हें ऐड करते चले जाएंगे। यहाँ पे मेंशन जो है उसमें पोलैरिटी के अकॉर्डिंग हम लोग ऐड करेंगे, मतलब अगर मान लो ये 4 कूलोम चार्ज है, ये 5 कूलोम चार्ज है और ये -10 कूलोम चार्ज है, तो 4+5 विल बिकम 9 एंड -10 विल बिकम -1 कूलोम। सो अकॉर्डिंग टू द पोलैरिटी वी आर गोइंग टू पुट and add the charges. Okay, perfect, cool, awesome. Yes, remember charge has magnitude but it does not have direction, and just like similar to mass you can say it is going to be a scalar quantity, it will only have mass, it will only have magnitude, no direction. Okay, yes, perfect. Okay, Meghnath Reddy, permittivity ka discussion hoga, bahut dur hai abhi wo discussion, we will. Okay, परफेक्ट। अच्छा बच्चों एक देखो, मैं बहुत देर से देख रहा हूं, देयर आर अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस दैट स्टूडेंट्स आर आस्किंग। लेट मी टेल यू वेरी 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 ऑनेस्टली, ड्यूरिंग द क्लास फ्लो में अगर हर एक सवाल लेता जाऊंगा विच इज नॉन अकेडमिक तो ऑब्वियसली फ्लो विल ब्रेक। हाउ अबाउट आई टेक ऑल द डाउट्स टुवर्ड्स द एंड ऑफ द सेशन। व्हेन आई से डाउट्स अबाउट द ऑपरेशंस, मतलब किस तरह से सेशंस होंगे, कब होंगे, क्या होगा, मैं फिर से रिपीट कर देता हूं ये सारी चीजें, आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट टुवर्ड्स द एंड ऑफ द सेशन। इज दैट क्लियर एवरीवन? ओके एवरीबॉडी, टुवर्ड्स द एंड ऑफ द सेशन में ये सारे चीजें जो है, आई विल ओपन द सेशन फॉर डाउट्स वेयर यू कैन आस्क मी अबाउट द सेशन इटसेल्फ। ठीक है, कितने लेक्चर्स होंगे, कब होंगे, कौन कब आएगा, फिजिक्स कब होगा, केमिस्ट्री कब होगा, मैथ्स कब होगा, हम लोग कब मिलेंगे, क्या क्या चीजें होंगी, ये सारी चीजें विल डू टुवर्ड्स द एंड ऑफ द सेशन। ओके, वहां रिवीजन ऑफ 11th कब होगा, ये सारी चीजें। ठीक है, कूल, ओके, परफेक्ट, ओके, कूल, ऑसम गाइस। चलो तो स्टार्ट करते हैं आगे की चीजें। प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज में पहला प्रॉपर्टी हम लोगों ने एडिटिविटी ऑफ चार्ज देख लिया है। ओके ओके, सो नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। क्वांटाइजेशन जो वर्ड है बच्चों, क्वांटाइजेशन एक्चुअली कम्स फ्रॉम द वर्ड क्वांटा। क्वांटा का मतलब है किसी भी एक क्वांटिटी को स्मॉल स्मॉल पैकेट्स में डिवाइड कर देना। ठीक है, क्वांटाइजेशन का सबसे इजी एग्जांपल देता हूं, हमारी जो करेंसी है इंडियन करेंसी जो है इट इज क्वांटाइज्ड। इनफैक्ट एनी कंट्रीज करेंसी इज क्वांटाइज्ड। कैन यू पीपल टेल मी व्हाट इज द स्मॉलेस्ट वैल्यू ऑफ करेंसी ऑफ आर कंट्री दैट वी कैन हैव। हम मिनिमम कितना मिनिमम वैल्यू ऑफ करेंसी दैट वी कैन हैव, व्हाट इज दैट वैल्यू? तुम्हें बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा क्वांटाइजेशन का मतलब। व्हाट इज द मिनिमम पैकेट ऑफ द करेंसी दैट वी कैन होल्ड? पैसे मत बोलना क्योंकि वन पैसा डज नॉट hold the value anymore in our country. Exactly, it's 1 rupee.
इट्स 1 रुपी। तो बच्चों हमारे पास में अगर मान लो इफ आई वॉन्ट समबडी टू हैव मनी एंड से द मनी दैट आई हैव इज 50 रुपीज, सो दिस 50 रुपीज कैन बी वन नोट ऑफ 50 रुपीज बट कैन फर्दर बी डिवाइडेड इंटू स्मॉल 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 डिनोमिनेशन। सो मिनिमम डिनोमिनेशन दैट यू कैन हैव इज 1 रुपी। तो बेसिकली क्वांटाइजेशन का मतलब है स्मॉल स्मॉल पैकेट्स में किसी भी चीज को डिवाइड कर दो और उसी के मल्टीपल्स को हम लोग जब ऐड करते जाएं इंटीजर फॉर्म में तो यू विल हैव द टोटल वैल्यू ऑफ द क्वांटिटी इन फ्रंट ऑफ यू। राइट एवरीवन, समझ में आ रहे हैं सबको? तो बिल्कुल वैसा ही चार्ज के साथ भी है। द स्मॉलेस्ट चार्ज दैट कैन बी एडेड और रिमूव्ड फ्रॉम अ बॉडी इज द चार्ज ऑफ एन इलेक्ट्रॉन। डू यू नो दैट द करेंसी द मिनिमम चार्ज विच इज पॉसिबल विच कैन एग्जिस्ट इज द चार्ज ऑफ एन इलेक्ट्रॉन। मतलब ये कि अगर मुझे किसी भी ऑब्जेक्ट को चार्ज करना है तो मैं उस ऑब्जेक्ट को 1 इलेक्ट्रॉन, 2 इलेक्ट्रॉन, 3 इलेक्ट्रॉन, 4 इलेक्ट्रॉन, 10 इलेक्ट्रॉन, 100 इलेक्ट्रॉन्स दे सकता हूं। एक बात बताओ मुझे, कैन आई मेक अ बॉडी हैव हाफ अ इलेक्ट्रॉन? क्या मैं किसी बॉडी को हाफ इलेक्ट्रॉन दे सकता हूं? कैन आई गिव एनी ऑब्जेक्ट हाफ इलेक्ट्रॉन? टेल मी क्विकली इन द चैट बॉक्स। यस, नॉट पॉसिबल। क्या मैं किसी ऑब्जेक्ट को 4.5 इलेक्ट्रॉन्स दे सकता हूं? नॉट पॉसिबल। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि हम क्वांटाइजेशन की जब बात करते हैं, हमने बोला कि 1 रुपी इज द मिनिमम वैल्यू दैट इज पॉसिबल, तो 1 रुपी को हम फर्दर डिवाइड नहीं कर पाते हैं। ऐसा हम अज्यूम कर रहे हैं, कर पाते हैं 50 पैसे वगैरह में, बट मान के चलते हैं कि अगर वो नहीं होता, बिल्कुल वैसा ही इलेक्ट्रॉन के केस में है, हम इलेक्ट्रॉन को फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते। एंड दैट इज वाई द चार्ज विच इज पॉसिबल, मिनिमम वैल्यू ऑफ द चार्ज विच इज पॉसिबल इफ इट इज गोइंग टू बी E, then the charge coming on a body is going to be the integer multiple of the minimum value. Okay? Yes, it is going to be an integer value. Cool? Perfect. Yes, guys. Yes. So N is going to be an integer and E is going to be the charge of an electron. ठीक है? Everybody, ये value जरूर याद रखना. It is 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. Cool? Perfect. ये बात सबको समझ में आ गई अब तक? अगर हाँ तो chat box पे +1 लिख दो. In the chat box, quickly. Yes, everyone. अगर ये वाला point समझ में आ गया है, quantization, ये सारी चीजें छोटी-छोटी हैं पर बहुत important role play करने वाली हैं आगे. Very good. Yes, guys. Thank you for the feedback. Quickly. ठीक है. तो अब तक हमने charges को कैसे add करेंगे, वो देख लिया. किस तरह से charge exist करेगा, quantization होगा, वो हमने समझ लिया. थर्ड प्रॉपर्टी, अनदर वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी इज दैट द चार्ज इज ऑलवेज कंजर्व्ड। ओके, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। नाउ व्हेन आई सी कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, ऑब्वियसली हमें एक सिस्टम डिफाइन करना पड़ेगा, तो वो सिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से समझते हैं कि एग्जैक्टली व्हाट डू वी मीन बाय इट। सो फॉर एन आइसोलेटेड सिस्टम द चार्ज कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, बट द नेट चार्ज ऑफ आइसोलेटेड सिस्टम विल ऑलवेज रिमेन कॉन्स्टेंट। इसको एग्जाम्पल के फॉर्म में समझने की कोशिश करो बच्चों। मान लो यू हैव टू ऑब्जेक्ट्स, वन ऑफ द ऑब्जेक्ट हैज 4 इलेक्ट्रॉन्स और अदर इट हैज 4e चार्ज, पॉजिटिव चार्ज है वो, तो ये 4e चार्ज है और इस वाले ऑब्जेक्ट के पास में कोई चार्ज नहीं है। ठीक है बच्चों? तो अगर मान लो हमने इन दोनों बॉडीज को कॉन्टैक्ट में लेके आया, जिसकी वजह से यू हैड 2 इलेक्ट्रॉन्स मूविंग हेयर और यू कैन से +2e चार्ज शिफ्टेड हेयर, you can see now this has 2e charge, this has 2e charge. Did we create the charge in this process? We did not. Did we destroy the charge in this process? We cannot. What we just did? We just made the charge being shared between the two objects. So if this is an isolated system, if we look at the total charge which was available, 4e. 4e was the total charge. And then 2e plus 2e, वो कोई भी डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता था, यहाँ पे 1e और यहाँ पे 3e हो सकता था, यहाँ पे 0 और यहाँ पे 4e हो सकता था, but the thing is, the total charge on the system still remains the same. Is that clear, everybody? हम लोग चार्ज को क्रिएट नहीं कर रहे होंगे अभी, after understanding the properties of the charge, now when we'll be moving about and talking about the methods of charging, you will understand this even better. Right, everybody? Perfect. Okay, amazing. Yes, guys, yes, perfect.
ठीक है, डोंट वरी, ये थोड़ा सा इनिशियल बिगिनिंग पार्ट है जहां पे हम बेसिक अंडरस्टैंडिंग्स को, फंडामेंटल्स को क्लियर कर रहे हैं। इसके बाद में जैसे जैसे आगे जाएंगे क्वेश्चंस भी आएंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग भी करेंगे हम लोग। अभी बहुत सारे कंसेप्चुअल क्वेश्चंस तुम देखने वाले हो, लाइक दिस वन। टेल मी गाइस, अ बॉडी कैन बी नेगेटिवली चार्ज्ड बाय, व्हिच ऑफ दीज ऑप्शंस डू यू थिंक इज गोइंग टू बी करेक्ट। एक बॉडी को अगर मुझे नेगेटिवली चार्ज करना है तो मैं कैसे चार्ज कर सकता हूँ नेगेटिवली? बाय गिविंग इट एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स, by removing some electrons from it, by giving it some protons, or by removing some neutrons from it. Tell me, what are the answers? Kya multiple correct answer possible hai? Tell me, kisi body ko agar mujhe negatively charge karna hai. Tell me, yes guys, hamesha yaad rakhna, kisi bhi object ko agar main charge karna chahata hu, to kabhi bhi hum usse protons का एक्सचेंज नहीं कर सकते। रिमेंबर दिस पॉइंट गाइस, यू कैन ओनली चार्ज एन ऑब्जेक्ट बाय गिविंग और बाय टेकिंग इलेक्ट्रॉन्स। रिमेंबर दिस पॉइंट, बिकॉज इलेक्ट्रॉन्स आर इजीली रिमूवेबल फ्रॉम एन एटम कंपैरेटिव टू दी प्रोटॉन्स, बिकॉज प्रोटॉन्स आर रिजाइडिंग इनसाइड योर न्यूक्लियस। ठीक है, सो रिमेंबर गाइस, इट इज ओनली इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज, electron exchange can only make the charging possible with respect to the movement of the charge. Okay, yes, exactly Srijan, you are right. So guys, if you want an object to be negatively charged, give it electrons. If you want it to be positively charged, take electrons from it, it will become positively charged. Okay, perfect, awesome guys, very well done. देखते हैं और क्वेश्चंस हैं। लेट्स ट्राई टू सॉल्व दिस वन एवरीवन। क्वेश्चन सेज दैट व्हेन यू हैव 10 टू द पावर 14 इलेक्ट्रॉन, बेसिक क्वेश्चंस हैं, पर हमारी जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग है उसे स्ट्रेंथन करने के लिए क्वेश्चंस हमें देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, डोंट वरी, जितने भी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस होंगे संतोष एंड एवरीवन, जितने भी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आएंगे यू विल हैव माय हैंड रिटन नोट्स फॉर इट। Is that clear, everyone? ठीक है, तो guys, question है, when 10 to the power 14 electrons are removed from a neutral metal sphere, the charge on the sphere becomes. पहले मुझे बताओ इनमें से कौन सा option eliminate करूं? Which of the options should I eliminate when I am removing electrons from a neutral body? Options that I want to eliminate. दो ऑप्शन हम एलिमिनेट करना चाहते हैं। टेल मी द ऑप्शन दैट आई नीड टू एलिमिनेट क्विकली। यस, एग्जैक्टली गाइस, अगर मैं किसी न्यूट्रल ऑब्जेक्ट से इलेक्ट्रॉन रिमूव करूंगा तो इस पे आने वाला चार्ज पॉजिटिव होने वाला है, विच सिंपली मींस व्हाट? आंसर कैनॉट बी नेगेटिव। वो ऑब्जेक्ट पे नेगेटिव चार्ज नहीं आ सकता बिकॉज यू आर रिमूविंग इलेक्ट्रॉन फ्रॉम इट। ठीक है एवरीबॉडी, होप दिस इज क्लियर। परफेक्ट, यस, परफेक्ट गाइस। तो अब बात करते हैं कि उस ऑब्जेक्ट पे कितना चार्ज आ जाएगा जब 10 टू द पावर 14 इलेक्ट्रॉन्स निकाल देंगे तो पॉजिटिव चार्ज आएगा। चार्ज इज क्वांटाइज्ड, जितने भी इलेक्ट्रॉन्स निकालोगे उसके करस्पॉन्डिंग हम कितना चार्ज रिमूव कर रहे हैं वो कैलकुलेट कर सकते हैं। सो दिस इज 10 टू द पावर 14 इलेक्ट्रॉन्स दैट यू हैव रिमूव्ड और हर एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है 1.6 * 10 टू द पावर -19 कूलम, ये याद रखना है। ठीक है एवरीवन, सो 1.6 into 10 to the power minus 5 coulomb या फिर बोल सकते हैं 16 micro coulomb। Yes, this is 1.6, so इसको हम 16 into 10 to the power minus 6 coulomb बोल सकते हैं, which is 16 micro coulomb। सबको समझ में आ गया, right everyone? देखो question obviously अभी वो level के questions नहीं है जो JE level पे होंगे, अभी हम fundamental questions कर रहे हैं, पर understanding समझ में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Okay? Cool, awesome, yes guys, तो मैंने क्या बोला था, मेरे handwritten solutions भी तुम्हें मिलते जाएंगे, तो हाँ, session PDF जब तुम मिले, तुम लोगे, तो session PDF के form में तुम्हें मेरे handwritten solutions मिलेंगे, ठीक है, guys, is that clear? Will that be awesome? अगर awesome होगा तो जरा chat box पे एक बार hey मोगाम्बो हो जाए, right, everyone, in the chat box, hey मोगाम्बो, it's been a long time.
थैंक यू सो मच लवली गाइस यस. तो मेरे हर एक सेशन में आई एम गोइंग टू मेक श्योर दैट ऑल द न्यूमेरिकल्स दैट आई एम गोइंग टू सॉल्व विद यू गाइस हियर ओके उन सब के मेरे हैंड रिटन सॉल्यूशंस भी तुम्हें मिल जाएं. ठीक है परफेक्ट ओके वेल डन ठीक है चलो फिर आगे जाएं. अगला क्वेश्चन देखते हैं. हैव अ लुक एट दिस वन. द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन 1 कूलम ऑफ चार्ज विल बी 1 कूलम चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन्स आने चाहिए. हमें टोटल चार्ज की वैल्यू बता दी और हमसे पूछा है कि कितने इलेक्ट्रॉन्स मिलके 1 कूलम चार्ज बनाते हैं. तो गाइस अगर टोटल चार्ज n इनटू e के बराबर होने वाला है तो q की वैल्यू हमें पता है और n हमें पता लगाने बोला है. दैट्स इट. तो ये हमें सॉल्व करना होगा. q इज 1 कूलम और ये है 1.6 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 कूलम. तो कूलम कूलम के आंसर न्यूमेरिकल वैल्यू मिलने वाली है. 1 बाय 1.6 जो है वो 0.625 होता है. इंटू 10 टू द पावर प्लस 19 बन जाएगा और सिंप्लीफाई करोगे तो 6.25 इंटू 10 टू द पावर 18. इतने इलेक्ट्रॉन्स मिलके 1 कूलम का चार्ज बनाते हैं. तो तुम समझ सकते हो कि कितना बड़ा यूनिट हो गया चार्ज के लिए क्योंकि यू हैव 10 टू द पावर 18 इलेक्ट्रॉन्स. 10 टू द पावर 18 इलेक्ट्रॉन्स 1 बिलियन यानी कि हमारे देश की जो पॉपुलेशन है हमारे देश की पॉपुलेशन है 1 बिलियन. दैट इज 10 टू द पावर 9 इंटू 10 टू द पावर 9 दैट मेनी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मेक 1 कूलम चार्ज. ओके सो गाइज these many electrons will be required for this one and yes you will have the handwritten solutions as well don't worry cool very good yes okay next one a conductor has 14.4 into 10 to the power minus 19 coulomb positive charge okay and the conductor will have kitne electrons in excess or in short ye hame pata lagana hai. acha ye batao mujhe dekhe अगर एक कंडक्टर के पास में पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा ऑप्शन एलिमिनेट कर देना चाहिए मुझे. टेल मी इन द चैट बॉक्स विच ऑप्शन शुड आई एलिमिनेट इफ द ऑब्जेक्ट हैज पॉजिटिव चार्ज. आई टोल्ड यू हाउ वी आर गोइंग टू चार्ज एन ऑब्जेक्ट बाय ओनली एक्सचेंज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. सो टेल मी विच ऑफ दीज ऑप्शंस डू यू थिंक आई शुड एलिमिनेट. Obviously, अगर पॉजिटिव चार्ज है तो हमने इलेक्ट्रॉन निकाला होगा ना. एक ऑब्जेक्ट को अगर हमें नेगेटिव चार्ज देना है तो उसे इलेक्ट्रॉन देने पड़ते हैं. अगर उसे पॉजिटिव चार्ज देना है तो इलेक्ट्रॉन्स रिमूव करने पड़ते हैं. पॉजिटिव चार्ज है मतलब डेफिनेटली द इलेक्ट्रॉन्स आर शॉर्ट. डेफिनेटली इलेक्ट्रॉन्स आर शॉर्ट. तो आंसर ए नहीं हो सकता, आंसर सी नहीं हो सकता. क्या वही तुमने एलिमिनेट करवाया है. परफेक्ट वेरी गुड गाइज वेरी गुड लवली ओके ठीक है. तो बच्चों हमें कैलकुलेट करना है कि कितने इलेक्ट्रॉन्स शॉर्ट है. तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स n इज गोइंग टू बी अगेन q बाय e. हमें q का वैल्यू बताया हुआ है 14.4 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 और ये हमें मालूम ही है 1.6 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19. इसे कैंसिल कर दो एक अंदाजा भी लोगे तो ये 9 इलेक्ट्रॉन्स आने वाले हैं. तो इतने इलेक्ट्रॉन्स शॉर्ट हैं. इतने इलेक्ट्रॉन्स रिमूव किए एक ऑब्जेक्ट में से तो उस ऑब्जेक्ट के पास में इतना चार्ज आ गया. दैट इज 14.4 इंटू 10 टू द पावर माइनस 19 कूलम. राइट एवरीबॉडी यस परफेक्ट वेल डन गाइस. ठीक है तो प्रॉपर्टीज ऑफ चार्जेस जो हमने पढ़े हैं उसके बेसिस पे हम जो क्वेश्चन है वो सॉल्व कर रहे थे और ये सारी चीजें अब हमें समझ में आ गई है. कुछ और ऑक्सिलरी प्रॉपर्टीज है बेसिक प्रॉपर्टीज है चार्ज की फटाफट से वो भी देख लेते हैं. सबसे पहली चीज तो ये that charge will always be associated with matter. That means what ek object ke paas mein mass hoga charge ho zaruri nahi hai lekin ek object ke paas agar charge hai to mass definitely hoga. matlab ye ek electron ke paas mein charge to hota hai uske paas mass bhi hota hai. ek proton ke paas charge hota hai lekin uske paas mass bhi hota hai. theek hai neutron is a neutral thing does not have charge but has mass. so charge will always come along with a mass. it will always be a property of a matter. okay right thank you deep thank you so much
Like charges will always repel, unlike charges will always attract each other. This is something that we already know. अगर like charges होंगे, positive charges तो repel करेंगे, negative charges भी एक दूसरे को repel करेंगे. सिर्फ positive negative charge जो है वो एक दूसरे को attract करेंगे. अगर charge नहीं है तो electrostatics के point of view से, that means charge के point of view से कोई attraction या repulsion नहीं होगा. gravity का effect अलग बात है, ठीक है. अगर हाँ ग्रेविटेशनल इफेक्ट को कंसिडर करने लग जाए तो यहाँ पे अट्रैक्शन होना चाहिए या नहीं, टेल मी क्विकली इन द चैट बॉक्स. क्या यहाँ पे अट्रैक्शन होना चाहिए बिकॉज ऑफ ग्रेविटेशन इन एन आइडियल वर्ल्ड? अगर ये न्यूट्रल ऑब्जेक्ट्स हैं तो दे विल अट्रैक्ट, यस, परफेक्ट. तो देखो जब हम जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से स्टडी करते हैं तो जब तक क्वेश्चन में ये सारी चीजें बोली ना जाए हम अज्यूम करते हैं कि यहाँ पे अट्रैक्शन नहीं होने वाला है. जेई एडवांस लेवल पे जाके डेफिनेटली हमें इन चीजों को ध्यान में लेना पड़ता है कि ये चीजें न्यूट्रल हैं, तो इलेक्ट्रोस्टैटिकली दे विल नॉट अट्रैक्ट और रिपेल, बट ग्रेविटेशनली दे विल. ठीक है, परफेक्ट, कूल, ओके. उसके अलावा बच्चों चार्ज ऑन अ पार्टिकल इज इंडिपेंडेंट ऑफ द स्टेट ऑफ रेस्ट और मोशन ऑफ द पार्टिकल. ओके, समबडी वाज आस्किंग अबाउट कि सर चार्ज तो रेस्ट पे एग्जिस्ट ही नहीं करता. चार्ज रेस्ट पे एग्जिस्ट कर सकता है, थ्योरेटिकली तो कर ही सकता है, प्रैक्टिकली भी पॉसिबल है. व्हाट इज इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अंडरस्टैंड इज कि अगर चार्ज रेस्ट पे होता है तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करने वाला है. ये प्रॉपर्टी हम स्टडी करना चाहते हैं, दैट इज व्हाई वी आर स्टडी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स हियर. एंड वेरी इंपॉर्टेंटली चार्ज किसी भी ऑब्जेक्ट पे, वो चार्ज ऑब्जेक्ट जो है वो मूव कर रहा है या नहीं मूव कर रहा है, उस पर आने वाला चार्ज जो है दैट इज इंडिपेंडेंट ऑफ दैट नेचर. दैट मीन्स व्हाट, रिलेटिव रिलेटिविटी पे एक्चुअली चार्ज डिपेंड नहीं करने वाला है. ठीक है, यस, परफेक्ट, कूल. चलो आगे जाते हैं बच्चों. एक और क्वेश्चन फॉर यू पीपल टू टेक अ कॉल, एक जनरल नॉलेज जैसा क्वेश्चन है, और रादर आई शुड से कॉमन सेंस को टेस्ट करने वाला क्वेश्चन है. सोप बबल इज गिवन अ नेगेटिव चार्ज. एक सोप बबल है, तुम ऑलरेडी 11th स्टैंडर्ड में फ्लूइड मैकेनिक्स में सोप बबल का डिस्कशन पहले भी कर चुके हो सरफेस टेंशन के पॉइंट ऑफ व्यू से. टेल मी वन थिंग गाइस, इफ यू हैव अ सोप बबल एंड यू आर गिविंग इट मोर नेगेटिव चार्ज, देन व्हाट डू यू थिंक विल हैपन टू द साइज ऑफ द सोप बबल? विल इट डिक्रीज, विल इट इंक्रीज, विल इट रिमेन अनचेंज्ड, और इट कैन नॉट बी प्रेडिक्टेड? व्हाट डू यू थिंक गाइस, टेल मी इन द चैट बॉक्स. अगर नेगेटिव चार्ज देता जा रहा हूं किसी सोप बबल को तो उससे क्या होगा, उसका साइज इंक्रीज हो जाएगा. बच्चों क्यों इंक्रीज होगा, That's the question. इंक्रीज क्यों होना चाहिए? अगर हम एक सोप बबल की बात करते हैं और हम मान लो उसे नेगेटिव चार्ज दे रहे हैं, सो यू नो दैट द लाइक चार्जेस विल ट्राई टू रिपेल ईच अदर. व्हेन दे विल ट्राई टू रिपेल ईच अदर, दे विल इफेक्टिवली वॉन्ट टू गो अवे फ्रॉम ईच अदर. जितना ज्यादा एक दूसरे से दूर जाएंगे उतना ज्यादा स्टेबिलिटी आएगी, एंड दैट इज व्हाई दे विल ट्राई टू स्टे एज फार अवे फ्रॉम ईच अदर एज पॉसिबल. इन दिस प्रोसेस दे विल एक्चुअली एक्सपैंड द सोप बबल हियर, राइट? ओके, कूल, ऑसम. चलो गाइस, अब बात करते हैं आफ्टर अंडरस्टैंडिंग बेसिक प्रॉपर्टीज ऑफ द चार्जेस कि किसी भी ऑब्जेक्ट को हम चार्ज करते कैसे. How will we be able to charge an object? There are different processes जो हम देखेंगे charging के बारे में. उससे पहले quickly बात कर लेते हैं दो basic nature of the objects के बारे में, conductors and insulators, क्योंकि इनके point of view से हम लोग चीजों को discuss करने वाले हैं. ठीक है, everyone. तो हमें मालूम है कि conductors क्या होते हैं. Conductors are usually the materials which can make the charge flow through them very easily. है ना? Conductors are usually metals. ऐसे ऑब्जेक्ट्स जिनमें इलेक्ट्रॉन्स जो है फ्रीली मूव कर सकते हो फ्रॉम वन ऑन पॉइंट टू अनदर. कब मूव करेंगे ये चीज हम आगे जाके और अच्छे से समझेंगे, क्योंकि अगर ऐसे समझा जाए, देखो बच्चों ये एक मेटल बॉटल है, ओके, तुम्हें आवाज भी आ रही होगी, ये एक मेटल बॉटल है. इस मेटल बॉटल पे क्या, फ्रॉम योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ केमिस्ट्री, केमिस्ट्री से बताओ मुझे, डी ब्लॉक एलिमेंट्स हम लोग पढ़ते हैं, डी ब्लॉक एलिमेंट्स आर बेसिकली द मेटल्स. डू डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैव रेडिली अवेलेबल फ्री इलेक्ट्रॉन्स? डू डी ब्लॉक एलिमेंट्स यानी कि मेटल्स हैव रेडिली अवेलेबल फ्री इलेक्ट्रॉन्स? यस और नो? होते हैं. इसका मतलब ये
इसका मतलब ये कि इजीली यहां पे इलेक्ट्रॉन्स अभी फ्लो कर रहे होंगे, रेडिली अवेलेबल फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, इजीली फ्लो कर भी रहे होंगे। और क्या फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से करंट डेवलप होना चाहिए? टेल मी, विल देयर बी करंट बिकॉज ऑफ फ्लो ऑफ चार्ज, और इजंट व्हाट वी कॉल एज द करंट? यस। तो फिर मैं जब इसे टच कर रहा हूं तो मुझे कोई शॉक क्यों नहीं लग रहा है? और ऐसा नहीं है कि ये बॉटल छोटा है तो कम इलेक्ट्रॉन्स हैं इसीलिए मुझे वो शॉक फील नहीं हो रहा है। इवन इफ आई विल टेक अ ह्यूज वाटर बॉटल ऑफ ह्यूज मेटल तो भी मुझे करंट नहीं लगने वाला है। तो ये जो चीज है आगे जाके इस चैप्टर में और अच्छे से समझ में आने वाली है कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनके मूवमेंट की वजह से कब हमें शॉक लगेगा और वो शॉक एग्जैक्टली क्या होता है, ये सारी चीजें हमें धीरे धीरे समझ में आने वाली है। यस, करंट ऑलरेडी है लेकिन वो करंट इफेक्टिवली कुछ इफेक्ट नहीं दे रहा है, ये चीजें धीरे धीरे समझ में आएंगी। एज ऑफ नाउ व्हाट आई वांट यू पीपल टू अंडरस्टैंड इज जो कंडक्टर्स हैं दे आर गोइंग टू मेक इलेक्ट्रॉन्स फ्लो इजिली थ्रू देम, एंड इंसुलेटर्स आर द मटेरियल्स which will not allow the flow of charge through them very easily. Glass, plastic, ceramic, paper, wood, ऐसी चीजें, ठीक है? Okay, guys, अब बात करते हैं method of charging के बारे में। ये सबसे ज़्यादा interesting चीजों में से एक है, ठीक है? देखो बच्चों, जब हम objects को charge करना चाहते हैं, तो depending upon what is the nature of the material, charging के अलग-अलग processes होंगे। जो पहला property तुम देख रहे हो या पहला process जो देख रहे हो, called as by friction or rubbing. This is going to work on insulators. Okay? अगर हमें insulators को charge करना है तो by friction, by rubbing हम charge करेंगे, और अगर हमें conductors को charge करना है तो जो process हम follow करेंगे that is basically the process of conduction and induction. Okay, everyone? Where will you get the notes? Thank you for answering that on my behalf, Rishabh. This video ke description box mein after the end of the session, towards the end of the day. ठीक है? जब आज जितने भी sessions होते हैं हम सारे PDFs एक साथ upload करते हैं. Around 9 o'clock, you will have the session PDF in the description box. Okay, Lina and everyone, is that clear? Session PDF समझ में आ गया सबको कहाँ मिलेगा? ठीक है, टुवर्ड्स द एंड में एक और बार एक्सप्लेन भी कर दूंगा कैसे ये सारी चीजें वर्क करती हैं। ठीक है, तो बच्चों देखो, एक बात बताओ मुझे क्विकली, हैव यू गाइस ट्राइड दैट? कभी डेफिनेटली सबने ट्राई किया होगा, एक प्लास्टिक का स्केल लेते हैं, उसे अपने हेड पे ऐसे रब करते हैं और कुछ पेपर पीसेस के पास में लेकर के जाते हैं। हैव यू गाइस ट्राइड दैट एवर? हैव यू गाइस एवर ट्राइड दैट? यू मस्ट हैव सीन papers getting attracted towards the plastic scale, right? That is basically the process of friction. Paper insulator hai, piece of paper insulator hai bachcho, yes? Jo scale tum yahan pe rub karte ho, that scale is also insulator, lekin ye bina rub kiye nahi attraction hone wala. That rubbing is basically the process of creating the charge distribution. So this is what happens when we do the rubbing here. जैसे बहुत ही standard सा एक process है laboratory में जो explain किया जाता है, that is to take a glass rod and a silk cloth. Silk cloth और glass rod को जब हम आपस में ऐसे rub करते हैं, तो because of the process, ultimately this is law of conservation of energy. What you are basically doing, जब तुम इसे rub कर रहे हो, तुम कुछ energy यहाँ पे provide कर रहे हो from your own body. That energy is converted into heat. That heat energy is being given to the electrons and they come out of the glass rod and they are given to the silk. That means what? Is process mein electrons jo hain wo glass rod se silk pe chale jate hain, which makes the glass rod positively charged and silk cloth negatively charged. Is that clear? So insulators can be charged using friction just like this particular example. Is that clear? Understood, everyone? This process is called process of frictional electricity, or you can say just by rubbing, the insulators can be charged. Clear? Very good. Ab baat karte hain aur bhi interesting cases ki, charging of conductors.
दिस इज बेसिकली चार्जिंग ऑफ कंडक्शन और चार्जिंग बाय कंडक्शन. तो ऐसा मान लो कि आई हैव अ मेटल बॉटल विच इज देयर इन फ्रंट ऑफ यू, और मान लो ये एक और मेटल बॉडी है, एंड दिस मेटल बॉडी ऑलरेडी हैज से पॉजिटिवली और से इस केस में नेगेटिव चार्ज बताया हुआ है ना. तो मान लो इसके पास ऑलरेडी नेगेटिव चार्ज है और ये न्यूट्रल है. इनिशियली यू विल सी दिस विल बी न्यूट्रल एंड दिस ऑलरेडी हैज चार्ज. व्हेन यू ब्रिंग टू कंडक्टर्स इन कॉन्टैक्ट विद ईच अदर, जब तुम दो कंडक्टर्स को आपस में कॉन्टैक्ट में लेकर के आते हो, दे बेसिकली ट्राई टू बिहेव लाइक अ सिंगल बॉडी. और इस पूरे प्रोसेस में चार्ज जो है दैट इज गोइंग टू मूव फ्रॉम वन बॉडी टू अनदर एंड दे विल शेयर द चार्ज. कब तक चार्ज शेयर होगा, कितना चार्ज आएगा, ये सारी चीजें हम आगे देखने वाले हैं. व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज टू नो दैट दिस प्रोसेस ऑफ फिजिकली ब्रिंगिंग टू कंडक्टर्स इन कॉन्टैक्ट विद वन ऑफ द कंडक्टर ऑलरेडी हैविंग चार्ज, ट्रांसफरिंग सम ऑफ इट्स चार्ज टू द अदर बॉडी ऑल्सो द कंडक्टर, इज वॉट वी कॉल एज द प्रोसेस ऑफ कंडक्शन. इज दैट क्लियर एवरीबॉडी? हाँ, पोटेंशियल वगैरह ये सारी चीजों के बारे में बात करेंगे. ऐसा मानते हैं कि अभी हमें ये सारी चीजें नहीं पता है, ठीक है. बहुत बेसिक से पॉइंट ऑफ व्यू से स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग चीजों को. तो एक ऑब्जेक्ट ऑलरेडी चार्ज था, दूसरी बॉडी न्यूट्रल थी, दोनों फिजिकल कॉन्टैक्ट में आ गए, चार्ज ट्रांसफर हो गया. अब दोनों बॉडीज पे नेगेटिव चार्ज है. दिस इज बेसिकली द प्रोसेस विच वी कॉल एज द प्रोसेस ऑफ कंडक्शन. ठीक है एवरीवन? कूल, ऑसम. ओके, नाउ द अदर प्रोसेस इज कॉल्ड एज प्रोसेस ऑफ इंडक्शन. ध्यान से देखो क्या हो रहा है. एक पॉजिटिवली चार्ज बॉडी है, ये एक न्यूट्रल बॉडीज का सेट है. जैसे ही एक पॉजिटिवली चार्ज बॉडी को मैं यहां पे लेके आऊंगा, देयर इज नो फिजिकल कॉन्टैक्ट. सी गाइस, व्हाट इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड इज इन द प्रोसेस ऑफ कंडक्शन वी ब्रॉट ऑब्जेक्ट्स इन फिजिकल कॉन्टैक्ट, बट व्हेन वी टॉक अबाउट द प्रोसेस ऑफ इंडक्शन यू डू नॉट ब्रिंग द बॉडीज इन कॉन्टैक्ट. इन दोनों बॉडीज को जो बॉडी आके चार्जिंग कर रही है हम उसे टच नहीं करेंगे. So you see, positively charged body attracts the negative charge this side, positive charge removes here, or separation ho gaya basically charges ke beech mein. And then what you do after this charge separation, you basically separate the two bodies. Because of that, this body gets negative charge, this body is positively charged. My question is, kya is pure system mein, in the entire system, did we create any charge? Did we create any charge in this entire process when this rod and these two objects were there? Did we create any charge? Tell me in the chat box. Yes, thank you. Thank you for understanding. Charge can neither be created nor be destroyed. It can only remain conserved. So, humne jitna yahan negative charge yahan pe is body pe aaya hai, उतना ही यहाँ पॉजिटिव चार्ज भी देखा. इन दोनों बॉडीज को अगर वापस से फिजिकल कॉन्टैक्ट में लेके आ जाओगे, दोनों फिर से न्यूट्रल हो जाएंगे एंड चार्ज विल ओनली एग्जिस्ट हियर. ठीक है एवरीवन? यस, चार्ज इज कंजर्व्ड. ओके, परफेक्ट, वेरी गुड. यस गाइस, ठीक है. तो तीनों प्रोसेस समझ में आ गए, चार्जिंग बाय फ्रिक्शन, चार्जिंग बाय कंडक्शन, चार्जिंग बाय इंडक्शन. चार्जिंग बाय फ्रिक्शन फॉर इंसुलेटर बॉडीज, चार्जिंग बाय कंडक्शन एंड इंडक्शन फॉर कंडक्टिंग बॉडीज. कंडक्शन के प्रोसेस पे दो बॉडीज फिजिकली कॉन्टैक्ट पे आएंगी, एक पे चार्ज था, एक पे चार्ज नहीं था. इंडक्शन वाले प्रोसेस में हम फिजिकल कॉन्टैक्ट में नहीं लेकर के आ रहे हैं, सिर्फ चार्ज को अट्रैक्ट करके सेपरेट आउट कर रहे हैं दोनों ऑब्जेक्ट्स को, उससे हम चार्ज क्रिएट कर पा रहे हैं. ओके, परफेक्ट. ओके यार, नॉन आइसोलेटेड सिस्टम होगा तो फिर तो चार्ज ऐड बाहर से कर ही दोगे, तो उस केस में तुम्हारा सिस्टम कॉन्स्टेंट ही नहीं रहा. तो ऐसे में हम ऑब्वियसली ऑब्जेक्ट को बोल सकते हैं कि चार्ज कंजर्व नहीं भी रह सकता है. ओके, नाउ गाइस टेल मी क्विकली, जो अभी हम लोगों ने देखा, व्हेन अ ग्लास रॉड इज रब्ड विद अ सिल्क क्लॉथ, व्हाट विल हैपन? द सिल्क क्लॉथ, सॉरी, द ग्लास रॉड विल गेन इलेक्ट्रॉन, द ग्लास रॉड विल गिव इलेक्ट्रॉन, the glass rod will gain proton and glass rod will give proton to silk. What do you think is going to be the correct answer? Yes guys, पूरे process पे याद रखना है कि silk cloth जो है वो electrons को gain कर रहा होता है. तो ऐसे में जो glass rod है, it is going to give electron to the silk. Remember this. Yes, correct answer is option B. The glass rod is going to lose the electrons to the silk cloth. नेक्स्ट क्वेश्चन देखो एंड ट्राई टू आंसर.
देखो somebody has yes Heath Thacker sometimes when we touch a person we get shocked exactly so this only happens when you are wearing sport shoes very good point being raised by Heath Thacker here Heath Thacker ने बोला कि कभी कभी हम लोग especially जब हम mall में घूम रहे होते हैं usually when we are wearing shoes and then when you touch somebody you get a shock happens suddenly एक spark सा generate होता है happens Right, everyone? Yes or no? Quickly in the chat box. Yes. That is also frictional electricity, by the way. When you are walking, your shoes are insulators. When you are walking, your feet are rubbing against the ground. जब हम चल रहे होते हैं, तो हमारे जो पैर होते हैं, वो ground के साथ rub होते हैं. उस वजह से electrons का transfer हो रहा होता है. जिस वजह से जो हमारी बॉडी है उसमें या तो इलेक्ट्रॉन्स ऐड हो गए या इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी आ गई तो अब कोई भी और पर्सन हमें टच करेगा तो दैट पर्सन इज गोइंग टू बी ईदर न्यूट्रल और गोइंग टू आल्सो हैव चार्ज इन दिस प्रोसेस व्हेन दैट पर्सन विल टच अस दैट देयर विल बी अ ट्रांसफर ऑफ चार्ज बिटवीन द टू बॉडीज हमारी बॉडी ऑब्वियसली कंडक्टिंग है एक और पर्सन हमें टच करता है वो भी कंडक्टिंग है तो इस प्रोसेस में चार्ज जो है वो न्यूट्रलाइज होने की कोशिश करता है ओके एवरीवन हाउ अबाउट दिस वन When a positively charged object is used to charge a neutral conducting sphere by bringing in contact, the resulting charges will be. अगर अच्छा इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे? चैट बॉक्स पे मुझे ये बताओ इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे? Friction, conduction और induction. What will you call this process? What is written here or what is explained here? What will you call this process? Will you call it friction? Will you call it conduction? और विल यू गाइस कॉल इट इंडक्शन क्या बोलोगे इस प्रोसेस को एग्जैक्टली थैंक यू एवरीवन ऑल ऑफ यू आर लवली एंड सबको समझ में भी आ गया है ये प्रोसेस कंडक्शन का है एक्सक्यूज मी गाइस बहुत दिनों बाद इतनी देर तक मैं बोल रहा हूं एंड यू ऑल नो दैट इट्स बीन अ लॉन्ग टाइम सो दैट्स व्हाई फेसिंग सम ओके सो गाइस हम लोग क्या कर रहे हैं हम लोग एक ऑब्जेक्ट को कॉन्टैक्ट में लेकर के आए हैं एंड इस प्रोसेस में कंडक्शन हो रहा है सो डेफिनेटली इस प्रोसेस में दोनों ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो चार्ज को शेयर करने वाले हैं एंड दैट इज व्हाई बोथ ऑफ देम आर गोइंग टू हैव द सेम नेचर ऑफ चार्ज पॉजिटिव चार्ज बॉडी है तो फाइनली बोथ स्फीयर एंड द ऑब्जेक्ट आर गोइंग टू हैव द सेम नेचर ऑफ द चार्जेस ठीक है एवरीवन कूल तो बच्चों हमने जो चैप्टर के सबसे बेसिक फंडामेंटल्स होते हैं चार्ज के बारे में वो डिस्कशन कंप्लीट कर लिया है वी हैव टॉक्ड अबाउट द वेरी बेसिक्स ऑफ द चैप्टर जहां पे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के बारे में बात कर रहे हैं चार्जेस आर एट रेस्ट चार्ज आते कहां से है चार्ज का बेसिक ओरिजिन कहां से होता है चार्ज की बेसिक प्रॉपर्टीज क्या होती है और प्रोसेस ऑफ चार्जिंग क्या होती है ये चीजें हम लोगों ने समझ ली है अब तक अब हम लोग बात करने जा रहे हैं इफेक्ट ऑफ चार्ज ऑन दी ऑब्जेक्ट्स अगर ऑब्जेक्ट्स के ऊपर चार्ज होता है तो उसका इफेक्ट हमें क्या क्या स्टडी करने मिलता है दैट इज व्हाट बेसिकली वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट नाउ यस सो गाइस सबसे पहला इफेक्ट जो हम लोग स्टडी करते हैं दैट इज फोर्स ड्यू टू पॉइंट चार्जेस और अब चीजें जेई पॉइंट ऑफ व्यू से इंटरेस्टिंग होती चली जाएंगी और व्हेन आई से इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग ओरिएंटेड होती चली जाएंगी इससे पहले जो अब तक हम लोग बात कर रहे थे ना वो छोटी छोटी मगर मोटी बातें मतलब ये कि कभी कभी बहुत फंडामेंटल पॉइंट्स पे जाके जब हम क्वेश्चन में कंफ्यूज होते हैं तो वो इससे पहले वाले पार्ट को अच्छे से नहीं पढ़ने की वजह से होते हैं तो वट एवर टाइम दैट वी हैव डन वी हैव स्पेंट ऑलमोस्ट वन आवर दैट टाइम इज अ वेरी गुड टाइम फॉर इन्वेस्टमेंट ओके कूल सो गाइस फोर्स ड्यू टू पॉइंट चार्जेस के बारे में बात कर रहे हैं मान लो यू हैव टू चार्जेस क्यू वन एंड क्यू टू मतलब ये कि दो ऑब्जेक्ट्स हैं दोनों ऑब्जेक्ट्स के पास में चार्ज है दे आर पॉइंट चार्जेस एंड दे आर सेपरेटेड बाय अ डिस्टेंस आर सो मे बी दे विल रिपेल ईच अदर और मे बी दे विल अट्रैक्ट ईच अदर सो लेट्स मेक अ सिस्टम ऑफ टू चार्जेस क्यू वन एंड क्यू टू विच आर सेपरेटेड बाय अ डिस्टेंस आर एंड लेट्स से द फोर्स विच इज रिकॉर्डेड बिटवीन देम बाय द इंस्ट्रूमेंट्स कम्स आउट टू बी एफ ठीक है जो भी हम लोगों ने यू नो फोर्स मेजरमेंट के लिए डिवाइस यूज किया उससे हमें फोर्स एफ मिला अब एक काम करते हैं बच्चों Let's do some experiment and observe
how the value of the force is going to change. ठीक है, कूलॉम्स लॉ पे जाने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग. तो अब ये दो जो चार्जेस हैं, they are separated by distance r, उनके चार्जेस की वैल्यू हमें मान लो पता है. अब हम क्या करने वाले हैं, चार्जेस की वैल्यू को चेंज करते हैं. तो अगर मान लो मैंने Q1 को डबल कर दिया, Q2 को अनचेंज रखा, तो ऐसा प्रैक्टिकली ऑब्जर्व किया जाता है दैट द फोर्स बिटवीन द टू ऑब्जेक्ट्स बिकम्स डबल. जो पहले फोर्स था बच्चों, पहले फोर्स एफ था, जैसे ही मैं इस चार्ज को डबल करता हूं फोर्स बिकम्स डबल. अगर उस चार्ज को नहीं, इसको डबल करता हूं तो भी फोर्स बिकम्स डबल. अगर दोनों को डबल कर देता हूं तो फोर्स बिकम्स 4 times. इसका मतलब क्या हुआ, व्हाट डज दिस मीन? यस इसका मतलब ये है कि ये जो चार्जेस के मैग्नीट्यूड हैं, इनके मैग्नीट्यूड पे इन दोनों के बीच में लगने वाला फोर्स डिपेंड करता है. एंड दैट इज व्हाई वी कंक्लूड द फोर्स एक्टिंग बिटवीन बोथ ऑफ देम इज प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ द टू चार्जेस. यस, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ द टू चार्जेस. ठीक है एवरीवन, एंड इफ वी कीप द चार्ज वैल्यूज कॉन्स्टेंट एंड चेंज द सेपरेशन, अगर हमने सेपरेशन को डबल कर दिया तो फोर्स बिकम्स 1/4. दिस इज प्रैक्टिकली ऑब्जर्व्ड. यस, दिस इज प्रैक्टिकली ऑब्जर्व. अगर फोर्स को डिस्टेंस को 3 times कर दिया, फोर्स बिकम्स 1/9. ओके, विच मीन्स वॉट, द फोर्स एक्टिंग बिटवीन द टू चार्जेस इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन देम. ओके, परफेक्ट, कूल. यस, तो ओवरऑल जब हम इन दोनों इफेक्ट्स को इनकॉर्पोरेट करते हैं, सो वी कॉल दैट इफेक्ट एज कूलॉम्स लॉ. ओके, यस, दिस इज द बिल्डिंग अप फॉर कूलॉम्स लॉ. बिल्कुल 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 वैसे ही जैसे कि न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन था. यहां पे जो दो चार्जेस हैं उनके बीच में लगने वाला जो फोर्स है, दैट इज गोइंग टू बी प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ द टू चार्जेस, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन देम. एंड व्हेन वी रिमूव द प्रोपोर्शनैलिटी, वी बिंग अ कांस्टेंट व्हिच वी कॉल एज द इलेक्ट्रोस्टैटिक और द कूलॉम्स कांस्टेंट. ठीक है बच्चों, बहुत ध्यान से इस वाले पॉइंट या स्लाइड पे बहुत ध्यान देना. डू नॉट वरी, यू विल गेट द नोट्स आल्सो. तुम्हें सारे नोट्स मिलेंगे, मैं टुवर्ड्स द एंड बताने वाला हूं कहां पे तुम्हें नोट्स भी मिल जाएंगे, डीपीपीज भी मिलेंगे, डोंट वरी. सो गाइस, ये जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट है, दिस इज व्हाट वी कॉल इट कूलॉम्स कांस्टेंट. आई वांट यू पीपल टू रिमेंबर इट्स वैल्यू, 9 × 10⁻⁹ न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलॉम स्क्वायर. ठीक है, so 9 × 10⁹ न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलॉम स्क्वायर इज द वैल्यू ऑफ द कूलॉम्स कांस्टेंट. ऑल्सो व्हेन वी ट्राई टू राइट इट इन टर्म्स ऑफ द नेचर ऑफ द मीडियम इन विच द चार्जेस आर प्लेस्ड, हमने किस मीडियम में चार्जेस को रखा है, अगर हमने उसे फ्री स्पेस का मतलब होता है वैक्यूम. जब तक क्वेश्चंस में, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के क्वेश्चंस में कुछ ना बोला जाए, हम हमेशा अज्यूम करेंगे कि चार्जेस जो है वो वैक्यूम में एक दूसरे के पास रखे हुए हैं और एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट कर रहे हैं. तो गाइज, के का जो वैल्यू है उसे हम लिखा करेंगे एज 1/4πε₀. ये जो है इसे हम प्रोनाउंस करते हैं एज एप्सिलॉन. व्हाट डू वी कॉल इट? वी कॉल इट एप्सिलॉन. व्हाट डज इट मीन? इट मीन्स परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस. नाउ व्हाट डज परमिटिविटी मीन? परमिटिविटी का मतलब है ये जो दो चार्जेस हम लोग देख रहे हैं, जब ये वैक्यूम में रखे हैं तो वैक्यूम इनको कितना इजिली इंटरैक्ट करने दे रहा है, कितना इजिली इन्हें एक दूसरे पे फोर्स लगाने दे रहा है. ठीक है, एग्जैक्टली. ओके, सो इसका जो वैल्यू है वैक्यूम में एप्सिलॉन नॉट का, वो भी यहां पे लिखा हुआ है, प्लीज कीप दैट इन माइंड. 8.8 × 10⁻½ कूलॉम स्क्वायर पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर. इंपॉर्टेंट इज एप्सिलॉन जो है, इट इज टेलिंग यू, बहुत सिंपल वर्ड्स में समझा रहा हूं ये बात. एप्सिलॉन इज टेलिंग यू द परमिशन विच इज ग्रांटेड, परमिटिविटी वर्ड से, द परमिशन विच इज गिवन बाय द मीडियम फॉर द टू चार्जेस टू इंटरैक्ट विद ईच अदर. परमिशन टू फ्लो इलेक्ट्रॉन्स नहीं, परमिशन टू अप्लाई फोर्स ऑन ईच अदर. ओके, इज दैट क्लियर एवरीवन? परमिटिविटी का बेसिक मतलब समझ में आ गया एवरीबॉडी? अगर हाँ तो चैट बॉक्स पे यस या +1 लिख दो चैट बॉक्स पे, इन द चैट बॉक्स क्विकली, यस और +1 इन द चैट बॉक्स, नो प्रॉब्लम हीथ. ठीक है बच्चों, तो दो चार्जेस जब वैक्यूम में इंटरैक्ट कर रहे हैं
तो k q1 q2 by r square या फिर k को ऐसा लिखा तो भी करेक्ट है, ठीक है। पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात हमें याद रखनी है, जस्ट लाइक न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, दिस लॉ इज ऑल्सो वैलिड ओनली फॉर पॉइंट चार्जेस। सिर्फ पॉइंट चार्जेस के लिए वैलिड है, जब ऑब्जेक्ट्स बड़े होने लग जाएंगे तो हमें कैलकुलस यूज करना पड़ेगा, ठीक है। कूल, ऑसम, वेरी गुड गाइस। तो चलो आगे बढ़ते हैं। याद रखना, अगर चार्जेस बड़े हैं, ये देखो, रेडियस ऑफ द ऑब्जेक्ट इज 2 मीटर्स, द सेपरेशन बिटवीन देम इज 3 मीटर्स, द कूलम्स लॉ विल नॉट बी एप्लीकेबल हियर। व्हाई? बिकॉज़ ये पॉइंट चार्जेस की तरह ट्रीट नहीं किए जा सकते। These two cannot be treated as point charges, ठीक है? हम देखेंगे आगे जाके कि इसका रीजन जो है वो और भी आसानी से समझा जा सकता है। जब हम बात करते हैं बड़े ऑब्जेक्ट्स के बारे में, तो बड़े ऑब्जेक्ट में यहां से लेकर यहां तक का जो गैप है वो 3 मीटर्स है, लेकिन अगर ये 2 मीटर्स का रेडियस है, दैट मीन्स ये गैप 4 मीटर्स हो गया अपने आप में, फिर से ये भी 4 मीटर हो गया। तो जो एक्सट्रीम एंड्स के बीच का गैप है वो 4 + 3 + 4, दैट मींस 11 मीटर्स हो जाता है। तो आर का वैल्यू 3 मीटर लूं या आर का वैल्यू 4 मीटर 11 मीटर्स लूं, दिस इज वेयर द प्रॉब्लम स्टार्ट्स, ठीक है एवरीबॉडी। सो दैट इज व्हाई फॉर बिग ऑब्जेक्ट्स दिस विल नॉट बी एप्लीकेबल, बट फॉर पॉइंट चार्जेस लुक एट दिस, the radius is very small, the gap between them is very large. बिल्कुल वैसा है बच्चों, earth और sun के बीच में जब हम gravitational force लिखते हैं तो हम earth और specially earth को एक point mass की तरह treat कर लेते हैं, लेकिन जब earth और moon के बारे में बात करते हैं तो point masses की तरह treat नहीं कर सकते, because the size of the moon and the gap between them are comparable, ठीक है? Yes, perfect, ठीक है everybody, cool, awesome. Now, before we move to solve some questions, remember basic points. Charges should be stationary when we are talking about Coulomb's law. Okay, so when the charge will be at rest, the charge only produces electric field. आगे जाके future के chapters में हम देखेंगे कि जब charge constant velocity से move करने लग जाता है, तो charge के पास में electric और magnetic दोनों fields आने लग जाते हैं। That is why electrostatics में हम charge को stationary assume करते हैं, ताकि हमारा पूरा discussion electric field के बारे में हो सके। आगे जाके हम magnetic field का discussion भी करने वाले हैं। And then when the charges will be accelerated also later on, we will study that the charge will produce electromagnetic waves. Charges will produce electromagnetic waves when they are going to accelerate. ये दोनों चीजें हम आगे जाके magnetism में और electromagnetic waves में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, everyone? Cool, awesome. चलो तो कुछ क्वेश्चंस देखते हैं और आगे जाते हैं, फिर इलेक्ट्रिक फील्ड का डिस्कशन भी हम लोग करेंगे। आओ फटाफट मेरे साथ क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करो। क्वेश्चन सेज दैट यू हैव टू चार्जेस ईच ऑफ 1 कूलम्ब, दे आर सेपरेटेड बाय अ डिस्टेंस ऑफ 1 किलोमीटर, व्हाट डू यू थिंक विल बी द फोर्स एक्टिंग बिटवीन देम। तो फटाफट फॉर्मूला एप्लीकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से सॉल्व कर रहे हैं। ओके सो गाइस, व्हेन वी आर सॉल्विंग दिस, लेट्स ट्राई टू अप्लाई द फॉर्मूला दैट वी हैव लर्नड, that is k q1 q2 by r square. k का वैल्यू मैंने बताया था, याद रख लेना है, 9 × 10⁻¹। चार्जेस की वैल्यू 1 कूलम्ब है और सेपरेशन बिटवीन देम हमें बताया 1 किलोमीटर, व्हिच इज 10⁻³ मीटर्स। फिजिक्स में यू नो 50% ऑफ द टाइम सबसे बड़ी गलती जो स्टूडेंट्स करते हैं वो है SI यूनिट्स के साथ काम नहीं करना, राइट? सो इसीलिए हमें SI यूनिट्स के साथ ही सॉल्व करना है। दिस बिकम्स 9 × 10⁻¹⁹ × 10⁻⁶, दैट मींस 9 × 10⁻³ न्यूटन्स, व्हिच मींस व्हाट? करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए। हाउ मेनी ऑफ यू गॉट दिस? वेरी नाइस, कूल, ठीक है बच्चों। तो ये वाला भी सॉल्व कर लिया हमने, ऐसे तो मैं सॉल्यूशंस के साथ में नोट्स मिलेंगे, डोंट वरी। कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, लेट्स सी इफ यू आर एबल टू आंसर दिस और नॉट। ओके, देयर आर टू चार्जेस
One is 1 microcoulomb, the other is 5 microcoulomb. What do you think will be the ratio of the forces acting between them? Tell me in the chat box. Tell me in the chat box quickly. Two charges hain. Ek 1 microcoulomb hai, dusra 5 microcoulomb hai. मुझे एक बात बताओ बच्चों, अगर ये दो चार्जेस हैं, वैल्यूज भी अभी मैंने नहीं लिखी हैं, दो चार्जेस हैं, एक Q1 है और एक Q2 है, मान लो दोनों एक दूसरे को रिपेल करने वाले हैं, पॉजिटिव है ना, रिपेल करने वाले हैं, मान लो Q1 ने Q2 के ऊपर F फोर्स लगाया, मैग्नीट्यूड वाइज F फोर्स लगाया, व्हाट विल बी द फोर्स ड्यू टू F2 ऑन F1, एज इन Q1 पे आने वाला फोर्स क्या होगा, Q2 की वजह से Q1 पे आने वाला फोर्स क्या होगा इन टर्म्स ऑफ F, जरा मुझे बता दो. Will this force be also F? Tell me. F होना चाहिए. Magnitude obviously. Which law do we call it? 11th standard में. Yes everyone. This is action रिएक्शन लॉ, न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन है ये. अगर एक बॉडी ने दूसरे बॉडी पे एफ फोर्स लगाया तो उस बॉडी को भी पहले वाले बॉडी पे उतना ही अपोजिट फोर्स लगाना पड़ेगा, एंड दैट इज व्हाई द फोर्स एक्टिंग बिटवीन द टू ऑब्जेक्ट्स विल बी इक्वल एंड अपोजिट एंड रेशियो विल बी 1:1. ओके एवरीवन, कंसेप्चुअल क्वेश्चन था, ठीक है, अंडरस्टूड, वेरी गुड. ठीक है, तो क्वेश्चन में ना न्यूमेरिकल वैल्यूज के साथ भावनाओं में नहीं बह जाना है, अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर रखना है. ओके, नाउ दिस वन, ये वाला बताओ जरा. यू हैव अ 2 कूलॉम बॉडी एंड यू हैव अ 6 कूलॉम बॉडी, बोथ ऑफ देम आर पॉजिटिवली चार्ज. ओके, और अब क्या कर रहे हैं, दोनों बॉडीज को हम -2 कूलॉम चार्ज एड कर रहे हैं, तो इससे हो क्या रहा है, जो भी हो रहा है ये बताना है कि व्हाट विल बी द फोर्स बिटवीन देम नाउ. यस गाइस, ये देखो 2 कूलॉम एंड -2 कूलॉम विल बी हाउ मच, 0 कूलॉम, एंड दिस बिकम्स 4 कूलॉम. यार एक न्यूट्रल बॉडी, एक चार्ज बॉडी पे क्या फोर्स लगाएगी, ये न्यूट्रल बॉडी होगी, सो न्यूट्रल बॉडी ऑन द चार्ज बॉडी विल अप्लाई no force at all. That is why the correct answer is going to be option D. Right? Awesome. Very good guys. Bugam ko khush hua tum logon ka response dekhe. I'm really happy to see that students are getting this concept right. Well done. Okay? Haan bhai, gravitation force hoga. Lekin hum log baat kar rahe hain abhi electrostatics ke bare mein. Theek hai? Okay, Heath? Yes. और वैसे भी तुम वो फोर्स कैलकुलेट नहीं कर पाओगे विदाउट द वैल्यूज. नेक्स्ट क्वेश्चन एवरीवन, ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं. द फोर्स बिटवीन टू चार्जेस विच आर 0.06 मीटर अपार्ट इज 5 न्यूटन. इफ दे आर नाउ मूव टुवर्ड्स ईच अदर बाय दिस मच डिस्टेंस, देन द न्यू फोर्स बिटवीन देम विल बी हाउ मच. तो बच्चों पहले जो फोर्स दिया हुआ है दैट इज के, टू चार्जेस जो है से के Q1 Q2 by 0.06 का स्क्वायर, दिस वैल्यू इज गिवन टू यू एस 5 न्यूटन, एंड F डैश हमें कैलकुलेट करना है जिसमें दोनों चार्जेस अभी भी उतने ही हैं, लेकिन गैप बिटवीन देम 0.01 से कम कर दिया हमने, तो ये हो गया. ठीक है, तो यहां से वैल्यू प्लेस करते हैं और सिंप्लीफाई कर देते हैं, तो ये हो जाएगा 5 × 0.06 का स्क्वायर अपॉन 0.05 का स्क्वायर. गुड, तो ये अगर डेसिमल्स भी हटाते हैं तो दिस इज गोइंग टू बिकम 5 × 36 अपॉन 25. ठीक है, तो ये 7 point something वैल्यू आने वाली है, तो F डैश कम्स आउट टू बी 7.2 न्यूटन. हाउ मेनी ऑफ यू गॉट दिस? ओके, ओके एवरीवन,
अगर इसे मैंने 4 बनाया तो 4 4 16 हो जाएगा. एक मिनट ना, एक मिनट. 5 × 36 / 16 तो 6 4 9 times 4 times 5 9 = 45 / 4 11.25 आएगा. Yes. 11.25 आएगा बच्चों. Okay, you guys are right. Very good. Question को correctly पढ़ा नहीं था हमने. 0.04 हो जाएगा ये. Yes. Give me a thumbs up in the chat box. अगर बात समझ में आ गई है तो. Yes guys, yes. हमने correctly, मैंने question को ठीक से पढ़ा नहीं था. दोनों को move किया है. Each charge is moved. एवरीवन, डोंट वरी, सॉल्यूशन में भी मैं करेक्शंस कर दूंगा, सो यू डोंट हैव टू वरी. सेशन पीडीएफ जब अपलोड होगा तो ठीक है. तो ये वैल्यू हमें पता लगानी है, तो इसे लिख देते हैं 5 × 0.06 का स्क्वायर एंड दिस इज 0.04 का स्क्वायर. तो ये आया 5 × 36 / 16. तो F डैश का वैल्यू जब तुम सॉल्व करोगे तो 11.25 न्यूटन्स बनेगा. ठीक है, गॉट इट. वेरी गुड एवरीवन, अमेजिंग. ठीक है, तो अगली वाली स्लाइड को इग्नोर करना, वहां पे मैंने वही गलती की है जो अभी की थी, तो इस चीज को अभी इग्नोर कर दो. आई विल करेक्ट इट एंड आई विल अपलोड द करेक्ट आंसर. ओके, नाउ गाइस, अभी तक हमने जो डिस्कशन किया उसमें वी हैव सीन दैट द फोर्स बिटवीन द टू चार्जेस इज अप्लाइड व्हेन द चार्जेस आर प्लेस्ड इन द वैक्यूम. अगर चार्जेस को वैक्यूम में रखा तो दोनों के बीच में आने वाला जो फोर्स है दैट इज के क्यू वन क्यू टू बाय आर स्क्वायर. के का वैल्यू 1/4 πε₀ था. एप्सिलॉन नॉट वॉज अ फ्री स्पेस परमिटिविटी, वैक्यूम का परमिशन. लेकिन अगर मीडियम वैक्यूम नहीं है, if you have any other medium at the same separation, now the force between the two same charges at the same separation with the same charge value will no more be the same. The new force will now be written as 1/4 πε₀ q1 q2 / r². zara dono mein difference aur similarities notice karo bachcho. Bahut similarities bhi hain, bahut difference bhi hai. Yahan pe dekho, this is 1/4 πε₀, this is 1/4 πε₀. So basically this is the relation. Okay, yeah, I should say that ye jo epsilon likha hua hai, this is 1/4 πε₀ epsilon r into q1 q2 by r square, which means what? 1/4 πε₀ q1 q2 by r square jo yahan pe aisa likha hai, that is what makes the force 1/εr times the original force. And what is epsilon r? Epsilon r is basically your dielectric constant, or you can say it is the relative permittivity of the medium. ठीक है बच्चों? Okay, perfect. Yes guys, तो क्या ध्यान में रखना है कि अगर मान लो कोई भी ऑब्जेक्ट जो है, दो चार्जेस जो है उनके बीच में फोर्स आ रहा था के क्यू वन क्यू टू बाय आर स्क्वायर, अगर हम उसी सिस्टम को, उसी अरेंजमेंट को किसी एक मीडियम में प्लेस कर देते हैं, फोर्स विल बिकम 1/εr टाइम्स द ओरिजिनल वैल्यू. दैट मींस व्हाट? एप्सिलॉन आर का जो भी वैल्यू होगा, यूजुअली इट इज गोइंग टू बी ग्रेटर देन 1, तो फोर्स जो है इट इज गोइंग टू रिड्यूस. ओके, व्हाट हैपेंड सुवीर दास? This effect in CGS unit also as in the value will obviously change in SI unit and CGS unit both numerically if you are talking about. ठीक है everybody, so when you have vacuum, this is the force. When you have a medium, this is the force.
सो बहुत सिंपल वर्ड्स में अगर बात करें, ओके, बहुत सिंपल वर्ड्स में अगर बात करते हैं, बिफोर आई सॉल्व द क्वेश्चन आई विल टेल यू दिस, बहुत सिंपल वर्ड्स में गाइस, अगर वैक्यूम में फोर्स जो है दैट इज एफ, तो मीडियम जिसमें डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट एप्सिलॉन आर है, द फोर्स विल बिकम एफ बाय एप्सिलॉन आर. इज दैट क्लियर एवरीबॉडी? परमिटिविटी ऑफ मीडियम इज एप्सिलॉन, रिलेटिव परमिटिविटी इज एप्सिलॉन आर. इज दैट क्लियर एवरीबॉडी? कूल, ऑसम. चलो सिंप्लीफाई करते हैं क्वेश्चन को. द रेशियो ऑफ द फोर्सेस बिटवीन टू स्मॉल स्फीयर्स विद कॉन्स्टेंट चार्ज, फर्स्ट इन एयर, व्हेन वी से इन एयर इट बेसिकली मींस वैक्यूम. जब तक बताया ना जाए तब तक एयर को वैक्यूम की तरह ट्रीट कर सकते हैं हम लोग, या उसका एप्सिलॉन आर का वैल्यू वन दे सकते हैं. तो हमें बोला गया है कि मान लो पहले जो फोर्स था दैट वॉज 1/4 pi epsilon naught Q1 Q2 by R square, और बाद में जो फोर्स हो जाएगा that is 1/4 pi epsilon naught and dielectric constant, this is basically epsilon R, उसे यहाँ K की तरह प्लेस कर दोगे. So this is basically the thing that you have to keep in mind, epsilon naught epsilon R into Q1 Q2 by R square, इन दोनों का रेशियो हमें बोला गया है लेने के लिए. So guys, what do we get? You can see जो सारी चीजें कैंसिल हो रही हैं, so we get it as k is to 1. Did you get it everybody? Right, the correct answer to the question comes out to be option B. Very good guys, very good, awesome, well done. Okay, next question everyone, try to solve this along with me. Question में क्या बोला है? अगर दो charges हैं Q1 और Q2, they are placed in vacuum at a distance d, the force F is acting between them, which is 1/4 pi epsilon naught Q1 Q2 by R. Okay? F dash, when the medium of dielectric constant 4 is introduced, so this will become 1/4 pi epsilon naught into 4 Q1 Q2 by R square. ओके, यस, ठीक है, डी स्क्वायर लिख दो, ठीक है, दैट मींस व्हाट, दिस इज एफ बाय फोर. ओके एवरीबॉडी, गॉट इट? वेरी नाइस. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी विल बिकम आर करेक्ट आंसर. ओके okay, well done guys. Now what if we have more than two charges present in the system? Do you guys remember the principle of superposition from gravitation? Tell me in the chat box, do you guys remember the principle of superposition, yes or no in the chat box quickly? No, we don't have to remember epsilon r values. Tell me in the chat box, principle of superposition everybody? Yes? ठीक है, अब एक बहुत अच्छी बात बताता हूं, बहुत ध्यान से सुनना. बहुत सारे स्टूडेंट्स को ना प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन के नाम से थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, है ना, समझ में नहीं आता कि एग्जैक्टली ये प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन बोलना क्या चाहता है, एग्जैक्टली ये करवाना क्या चाहता है. इसीलिए बहुत सारे स्टूडेंट्स नो भी लिख रहे हैं चैट बॉक्स में कि मुझे तो नहीं याद है. याद होगा भी तो भी अभी इस समय भूल गए हम लोग, ठीक है. तो हमेशा याद रखो, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन इज बेसिकली अ फैंसी वर्ड फॉर पॉलीगन लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन. अब ये मत बोलना कि सर पॉलीगन लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन क्या होता था वो याद नहीं है. बहुत सिंपल से शब्दों में बताता हूं, अगर मान लो एक चार्ज ऑब्जेक्ट यहां पे रखा है और मल्टीपल चार्जेस यहां पे रखे हुए हैं,
इन सारे चार्जेस की वजह से इस पे आने वाले जो फोर्सेस यहाँ लिखे हुए तुम्हें दिखाई दे रहे हैं, अगर मान लो मुझे पता लगाना है व्हाट इज द नेट फोर्स, मैं सिंपली रिजल्टेंट फोर्स फाइंड आउट करूंगा। जितने भी चार्जेस की वजह से ये फोर्स एक्ट कर रहा होगा सबका रिजल्टेंट फोर्स कैलकुलेट करूंगा एंड दैट इज गोइंग टू बी द आंसर। व्हाट यू हैव टू रिमेंबर इज टू अप्लाई द लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन, राइट एवरीवन? इज दैट क्लियर एवरीबॉडी? जब हमारे पास दो से ज्यादा चार्जेस होंगे तो दो से ज्यादा फोर्सेस एक ऑब्जेक्ट के ऊपर आएंगे, उन फोर्सेस को कैलकुलेट करने के लिए या तो पैरेललोग्राम लॉ या ट्रायंगल लॉ या पॉलीगन लॉ को हमें यूज करना होगा। अगर ये बात सबको समझ में आती है तो चैट बॉक्स पे जरा एक बार प्लस वन हो जाए, राइट? प्लस वन इन द चैट बॉक्स क्विकली, जल्दी जल्दी जल्दी। वेरी गुड वेरी गुड, यस गाइस, थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग द फीडबैक, ओके, वेल डन। ठीक है बच्चों, कूल, तो वही करेंगे और सबसे अच्छा तरीका समझने का बाय सॉल्विंग द क्वेश्चंस आल्सो। सो टेल मी वन थिंग, बाय लुकिंग एट द क्वेश्चन ट्राई टू आंसर दिस कंसेप्चुअल क्वेश्चन है ये। अ चार्ज Q1 एक्सर्ट सम फोर्स ऑन सेकंड चार्ज Q2, अगर मैं एक थर्ड चार्ज Q3 प्लेस कर देता हूं उनके पास में, देखो पहले क्या था, ये Q1 है ये Q2 है, मेबी ये दोनों एक दूसरे को रिपेल कर रहे थे विद अ फोर्स, से दैट फोर्स वाज एफ। अब हमने क्या किया, एक थर्ड चार्ज यहां पे प्लेस कर दिया Q3, तो क्वेश्चन पूछ रहा है द फोर्स एक्सर्टेड बाय Q1 ऑन Q2 ये कैसे चेंज होगा। अगर Q3 चार्ज आके रख दिया मैंने तो उस वजह से अब Q1 और Q2 के बीच में आने वाले फोर्स पे क्या फर्क पड़ेगा, फर्क पड़ेगा क्या, फर्क पड़ेगा, टेल मी एग्जैक्टली, फर्क नहीं पड़ेगा। इससे बस होगा ये बच्चों कि ये वाला चार्ज भी अब एक एडिशनल फोर्स F डैश ऐड कर देगा सिस्टम में, लेकिन जो पहले वाला चार्ज फोर्स है उस पे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड, लव यू गाइस, लव यू, वेरी गुड, दिल खुश हो गया, मोगैम्बो खुश हो गया, आई कैन से दैट बाय सीइंग दैट एवरीबॉडी हैज कॉन्सेप्ट्स क्लियर्ड फॉर दिस पर्टिकुलर पार्ट एज वेल। चलो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, थोड़े से न्यूमेरिकल टाइप ऑफ क्वेश्चंस भी हैं। तो इस क्वेश्चन में हमें बोला है इलेक्ट्रिक चार्ज 1-1 2 माइक्रो कूलम आर प्लेस्ड इन एयर एट द कॉर्नर्स ए बी एंड सी। तो मान लो ये ए कॉर्नर है, ये बी कॉर्नर है और ये सी कॉर्नर है, यहां 1 माइक्रो कूलम चार्ज रख दिया, यहां -1 माइक्रो कूलम चार्ज रख दिया और यहां 2 माइक्रो कूलम चार्ज रखने वाले हम लोग। इक्विलेटरल ट्रायंगल है ऑफ साइड लेंथ 10 सेंटीमीटर, तो पता लगाना है द रिजल्टेंट फोर्स ऑन द चार्ज व्हिच इज प्लेस्ड एट सी। तो सबसे पहले तो इसकी वजह से आने वाला फोर्स होगा रिपल्सिव, ठीक है, इसकी वजह से एफ मैग्नीट्यूड का, और इसकी वजह से आने वाला फोर्स होगा अट्रैक्टिव। ये बस सबसे बड़ा पॉसिबल मिस्टेक है जो स्टूडेंट्स कर सकते हैं, बहुत बार स्टूडेंट्स दोनों को रिपल्सिव बता देते हैं, ठीक है। तो ये है तुम्हारा 2 माइक्रो कूलम चार्ज, टेल मी व्हाट विल बी द एंगल बिटवीन द टू फोर्सेस, व्हाट विल बी द एंगल बिटवीन द टू फोर्सेस। हाय जामी, जामी संतोष, द एंगल बिटवीन द टू फोर्सेस। अच्छा क्या मैं बोल सकता हूं ये दोनों फोर्सेस जो हैं इस चार्ज 1 और -1 की वजह से आने वाले जो फोर्स हैं, कैन आई से दोनों फोर्सेस का मैग्नीट्यूड इक्वल होगा, क्या F और F इक्वल मैग्नीट्यूड होने वाले हैं? और अगर मैं इसे बोल देता हूं कि ये F A है और ये F B है, कैन आई से F A विल बी इक्वल टू F B, बोल सकते हैं, कैन आई से F A विल बी इक्वल टू F B क्विकली इन द चैट बॉक्स मैग्नीट्यूड वाइज। यस, F A विल बी इक्वल टू F B,
और वो मैग्नीट्यूड होगा के 1 microcoulomb 2 microcoulomb बाय आर स्क्वायर, दोनों के बीच में आने वाला गैप सेम ही है, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड कैलकुलेट ही कर लेते हैं। दिस इज 9 × 10⁻⁹ 1 microcoulomb 2 microcoulomb डिवाइडेड बाय दैट 10⁻²। स्क्वायर कर दिया मैंने, 10⁻¹ होता है ये, उसको स्क्वायर कर देंगे 2 times तो 10⁻²² आ जाएगा। तो F फोर्स जो है बच्चों उसका वैल्यू आ जाता है 18 × 10⁻¹¹ −12, दैट मींस फोर्स आता है 1.8 newton, ठीक है। तो अब हमें कैलकुलेट करना है रिजल्टेंट, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन लगा रहे हैं और एफ रिजल्टेंट कैलकुलेट करते हैं। तो बच्चों बिना सॉल्व किए कैन वी डायरेक्टली टेल द आंसर, ये बहुत सुंदर प्रॉपर्टी है वेक्टर्स की जो हमने वेक्टर्स में सीखी होती है। अगर दो इक्वल मैग्नीट्यूड के फोर्सेस हैं, अगर दो इक्वल मैग्नीट्यूड के फोर्सेस हैं और दोनों 120 डिग्री पे अप्लाई होते हैं तो उनका जो रिजल्टेंट होता है उसका मैग्नीट्यूड भी वही आता है। यस एग्जैक्टली प्रणीत, यस गाइस। तो अगर हम सिंप्लीफाई भी करने जाएंगे ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab cos 120 डिग्री इन अंडर रूट, तो ये वैल्यू सिंप्लीफाई करने पर तुम्हें एफ मिलेगी। यस परफेक्ट, रिजल्टेंट भी एफ आता है एंड दैट इज व्हाई द वैल्यू कम्स आउट टू बी 1.8 newton। कूल एवरीवन, ऑसम। ओके एवरीबॉडी, हमेशा याद रखो ये चीज, when you have two vectors of equal magnitude inclined at an angle of 120 degree, then the resultant of them is also of the same magnitude, remember this, बहुत काम आता है, ठीक है, cool, okay guys, so this is done, we have solved this one, next question देखो और मुझे बताओ जरा ये कैसे आंसर होगा, let's see if you can answer this, 4 charges are arranged on the corners A, B, C, D, Q, plus 2Q, plus Q and minus 2Q, तो हमें बताना है कि force on the charge kept at the center O will be, अगर मान लो यहाँ पे Q not charge रख देते हैं तो उस फोर्स, उस पे लगने वाले फोर्स का डायरेक्शन क्या होगा, वो डायरेक्शन हमें पता लगाना है। क्या फोर्स जीरो होने वाला है? अरे नहीं नहीं यार ऐसा मत बोलो, ये देखो ये प्लस क्यू चार्ज है, ये प्लस क्यू चार्ज है, क्या ए और सी एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, या रादर ए और सी की वजह से आने वाला फोर्स एक दूसरे को कैंसिल करेगा, बोल सकते हैं बच्चों, टेल मी, ये अगर F और F फोर्सेस हैं तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, दे विल कैंसिल ईच अदर, ये दोनों तो कैंसिल कर देंगे, सेम डिस्टेंस है, सेम मैग्नीट्यूड है, तो बस ये वाले चार्जेस को तो हटा दो, दीज चार्जेस आर यूजलेस, लेकिन 2Q एंड माइनस 2Q क्या एक दूसरे को कैंसिल करेंगे? ना, दे विल नॉट बी कैंसिलिंग आउट, पे अटेंशन गाइज, अटेंशन टू दिस पार्ट, ये जो चार्ज है वो अगर मान लो यहां पॉजिटिव चार्ज रखा मैंने तो उसे रिपेल करेगा, ठीक है, सो दिस चार्ज इज रिपेलिंग एंड दिस नेगेटिव चार्ज विल अट्रैक्ट दिस चार्ज ऑल्सो, यस एवरीवन, सो दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेंगे, गेटिंग इट एवरीवन, सो इफेक्टिव फोर्स विल बी अलोंग विच डायरेक्शन, effective force will be along the diagonal BD, बोल सकते हैं, yes everyone, give me a plus one in the chat box अगर ये समझ में आ गया, in the chat box everybody, ठीक है, ये दोनों charges एक दूसरे के effect को cancel कर रहे होंगे, because both of them are of equal magnitude,
तो यहां रखे हुए चार्ज दोनों एक दूसरे को रिपेल करेंगे बाय इक्वल फोर्स, बट ये पॉजिटिव चार्ज है और ये नेगेटिव चार्ज है, तो दिस पॉजिटिव चार्ज जो सेंटर में रखा हुआ चार्ज है वो उसे रिपेल कर रहा होगा और ये नेगेटिव चार्ज सेंटर में रखे हुए चार्ज को अट्रैक्ट कर रहा होगा. दैट इज व्हाई द फोर्स विल बी अलोंग बी डी. वेरी नाइस, सो वी गॉट दिस एवरीबॉडी. कूल, ऑसम. तो चलो अब बात करते हैं एक नई प्रॉपर्टी के बारे में, दैट इज बेसिकली इलेक्ट्रिक फील्ड. थैंक यू भरानी, थैंक यू सो मच. So guys, just like the discussion of electric field, now we'll have the discussion of gravitational field, now we'll have the discussion about electric field. Just like nearby a mass, there is an invisible region where any other mass experiences a force called as gravitational force. Just like that, if we have a positive or negative charge, say if I have a charged body, nearby it, there is an invisible region in which if any other charge will enter, will also experience a attractive or repulsive force. That invisible region around the charge is what we call as electric field. So guys, electric field of a charged particle can influence any other charged particle. ठीक है, तो understanding बहुत हद तक हमें gravitation जैसी ही रखनी है. We will be able to understand a lot of things by correlating it with the gravitational field. Perfect. Yes. ठीक है, तो बच्चों electric field जो है it will go up till infinity for any magnitude of charge. जो भी charge है, obviously charge के पास में gravity, electric field का value बहुत strong होगा. जैसे जैसे हम charge से दूर जाएंगे electric field weak होता जाएगा, but theoretically it will extend till infinity. Okay? Also for a positive charge, the electric field will be directed away from the charge. This is the nature of the direction of the electric field. How we get that? How do we make this convention? इस बात का ध्यान देना बच्चों, हम लोग अज्यूम करते हैं कि टेस्ट चार्ज जो है वो प्लस क्यू नॉट है. नाउ व्हाट एग्जैक्टली इज द टेस्ट चार्ज, बहुत ध्यान से सुनना. मान लो मेरे पास एक चार्ज रखा हुआ है और मान लेते हैं कि वो पॉजिटिव चार्ज आने वाला है. ठीक है, मेरे पास एक चार्ज रखा हुआ है, एक ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर चार्ज है, पॉइंट चार्ज है और वो पॉजिटिवली चार्ज है. तो मैंने एक रैंडमली जब टेस्ट चार्ज को सिलेक्ट किया तो हमने उस टेस्ट चार्ज को पॉजिटिव चार्ज सिलेक्ट किया. ठीक है, हमने उसे नाम दे दिया कि ये पॉजिटिव चार्ज ही होगा जो पहला चार्ज हम लोगों ने बनाया. तो अब क्या होगा, किसी भी पॉजिटिव चार्ज के पास में जब मैं इस टेस्ट चार्ज को लेके जाऊंगा तो ये एक दूसरे को रिपेल करने लगेंगे. अगर यही चार्ज किसी नेगेटिव चार्ज के पास में जाएगा तो अट्रैक्ट करने लगेगा. तो हम जब इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन की बात करते हैं, पे अटेंशन टू दिस पार्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है लॉजिकली भी और ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से भी. अगर मान लो ये एक पॉजिटिव चार्ज है जिसकी इलेक्ट्रिक फील्ड को मैं टेस्ट कर रहा हूं कि क्या डायरेक्शन होना चाहिए, तो इसके नियर बाय रीजन में मैं अलग अलग पॉइंट्स पे टेस्ट चार्ज को रख दूंगा. टेस्ट चार्ज का नेचर क्या है, पॉजिटिव है. तो जिस भी डायरेक्शन में मेरा टेस्ट चार्ज मूव करके जाएगा, दैट बेसिकली बिकम्स द डायरेक्शन ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड. इलेक्ट्रिक फील्ड और कुछ नहीं बल्कि इलेक्ट्रिक फोर्स ही होने वाला है. तो जिस डायरेक्शन में पॉजिटिव टेस्ट चार्ज को फोर्स लगेगा उसी डायरेक्शन में हमारे इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होगा. बिल्कुल ऐसे, पे अटेंशन टू दिस पार्ट गाइस. ये बात समझ में आ गई तो चैट बॉक्स में प्लस वन लिख देना. एवरीवन राइट प्लस वन इन द चैट बॉक्स. हाँ बच्चों, बाय कन्वेंशन हम लोग टेस्ट चार्ज को हमेशा पॉजिटिव लेते हैं, बाय कन्वेंशन. ठीक है, वेरी गुड. तो पॉजिटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन गोइंग अवे, रेडियली आउटवर्ड गोइंग अवे फ्रॉम द चार्ज. उसके अलावा नेगेटिव चार्ज में अपोजिट हो जाएगा, जो टेस्ट चार्ज है वो अट्रैक्ट होने लगेगा, इस तरफ मूव करने लगेगा. दैट इज व्हाई रेडियली इनवर्ड. ओके, सो गाइस इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस विल ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम पॉजिटिव चार्ज. इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्सेस क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड की जो लाइन है उसके बारे में बात कर रहे हैं. तो पॉजिटिव चार्ज से टेस्ट चार्ज हमेशा दूर जाएगा, नेगेटिव चार्ज से टेस्ट चार्ज हमेशा पास में आएगा. बिकॉज ऑफ दैट इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस विल ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम पॉजिटिव चार्ज, विल ऑलवेज एलिमिनेट एट द नेगेटिव चार्ज. इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस विल नेवर फॉर्म अ क्लोज लूप. कोई क्लोज लूप कहीं भी फॉर्म नहीं हो रहा है. तुम देखो एक जगह से स्टार्ट हो रही है, इंफिनिटी पे जा रही है, पॉजिटिव चार्ज से स्टार्ट हो रही है, नेगेटिव चार्ज पे जा रही है. दे विल नेवर फॉर्म अ लूप. तो ये वाली लाइन यहां पे फॉर्म होकर के एंड हो जाती है, बट इट इज नॉट गोइंग टू फॉर्म अ लूप. रिमेंबर दैट.
ठीक है एवरीवन, रिमेंबर दिस पॉइंट, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. ठीक है, किसी भी पॉइंट पे अगर हम जाते हैं और वहां जाके अगर मान लो हम एक टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, किसी भी डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे जाके हम टेंजेंट्स ड्रॉ करते हैं अलोंग द डायरेक्शन ऑफ द लाइंस व्हिच आर गिवन टू यू. सो दीज टेंजेंट्स विल गिव यू द डायरेक्शन ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड एट दैट पॉइंट. मान लो ये पॉइंट पी है, ये क्यू है, ये आर है, तो ये ई आर हो गया, ई पी हो गया, ई क्यू हो गया. सो एट एनी पॉइंट, जस्ट अ कन्वेंशन हीट थकर, जस्ट अ कन्वेंशन. जब पहली बार टेस्ट चार्ज बनाया गया तो उसे पॉजिटिव बनाया गया, कोई लॉजिक नहीं है उसके पीछे, जस्ट अ कन्वेंशन. बिल्कुल वैसे ही जैसे कि ये वाला डायरेक्शन हम पॉजिटिव मान लेते हैं और ये वाला डायरेक्शन नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव, कोई कन्वेंशन है, कोई लॉजिक नहीं है उसके पीछे का. ठीक है, ठीक है एवरीवन, हीट थकर, इज माय पॉइंट क्लियर? कूल, ऑसम. सो नेक्स्ट पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पे अगर जाके तुम टेंजेंट ड्रॉ कर दोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन विल बी गिवन टू यू. ठीक है, द लाइंस ऑफ फोर्सेस आर क्राउडेड इन द रीजन जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रांग होगा. बहुत ध्यान से देखना ये वाला पॉइंट. यहां अगर हम डेंसिटी ऑफ नंबर ऑफ फील्ड लाइंस देखते हैं और वही चीज हम यहां जाके देखते हैं, देखो दोनों सर्कल्स जो मैंने बनाए हैं वन एंड टू, दोनों सर्कल्स का साइज सेम रखा है. नंबर ऑफ लाइंस विच आर एनक्लोज्ड इन सर्कल नंबर टू आर थ्री एंड नंबर ऑफ लाइंस विच आर एनक्लोज्ड, फील्ड लाइंस विच आर एनक्लोज्ड इन सर्कल नंबर वन इज ओनली वन. कहां इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा स्ट्रांग होगी जरा मुझे बताओ एवरीवन, वन और टू में से कहां इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा स्ट्रांग होगी, वन पे या टू पे? एग्जैक्टली जब हम चार्ज के ज्यादा क्लोज हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा स्ट्रांग होगी. पर ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से कैसे मालूम पड़ेगा, द नंबर ऑफ फील्ड लाइंस विल बी वेरी क्लोज, दे विल बी वेरी डेंस. सो व्हेन द फील्ड लाइंस आर क्राउडेड द रीजन विल हैव लार्जर इंटेंसिटी. और जितना ज्यादा फील्ड लाइंस एक दूसरे से दूर होने लग जाएंगी, स्पेस आउट होने लग जाएंगी, उतना ज्यादा फील्ड वीक होने लग जाएगा. ठीक है एवरीवन, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट पॉइंट इज that no two field lines will ever intersect with each other. Field lines कभी भी एक दूसरे से intersect नहीं करेंगी, cross नहीं करेंगी. उसका reason, अगर मान लो दो field lines एक दूसरे को cross कर रही होंगी तो उस point पे जाके हम tangent कहाँ draw करें? दो possible tangent, मतलब दो possible direction possible नहीं है. Right everyone? So that is why the field lines will never intersect with each other. Okay? चलो आओ. कुछ questions, फटाफट answer करो, logical questions हैं ये. You have electrical lines of forces about negative charges. तुम्हें बताना है कि electric lines of force, electric field lines of force for negative charge. Circular, anti-clockwise, circular, clockwise, radially inward, radially outward. Quickly बता दो जल्दी से. Yes, everyone, the correct answer is radially inward. कभी भी अगर negative charge है, तो negative charge के लिए electric field की lines हमेशा charge की तरफ आने वाली हैं. और रेडियली ही अंदर आने वाली है. दैट इज गोइंग टू बी द डायरेक्शन ऑफ द टेस्ट चार्ज. ठीक है, वेरी गुड, ऑसम. ओके, नाउ दिस वन, ये आईआईटी जेईई एडवांस क्वेश्चन है फ्रॉम 1979. हैव अ लुक एट द क्वेश्चन एंड ट्राई टू आंसर दिस. टेल मी गाइस, अ चार्ज पार्टिकल इज फ्री टू मूव इन एन इलेक्ट्रिक फील्ड, सो इट विल ट्रेवल ऑलवेज अलोंग अ लाइन ऑफ फोर्स. It will travel along a line of force if its initial velocity is zero. And third one, along a line of force if it has some initial velocity in the direction of an acute angle, of an acute angle with the line of force, or none of these. What do you think is going to be the correct answer? अगर एक electric field में एक charge को छोड़ दिया जाए, तो it will travel according to which of these options? एक बात बताओ बच्चों, ये ग्रेविटेशनल फील्ड है ना, प्रोजेक्टाइल मोशन जब स्टडी करते थे तो ये ग्रेविटेशनल फील्ड होती थी. अगर एक ऑब्जेक्ट को मैं यहां पे ड्रॉप कर देता हूं, पॉइंट ए पे ड्रॉप करता हूं, तो ये वाला जो पार्टिकल है, पार्टिकल जो है किस डायरेक्शन में मूव करेगा? टेल मी,
किस डायरेक्शन में मूव करेगा? टेल मी गाइस, ये पार्टिकल किस डायरेक्शन में मूव करेगा? पॉजिटिव एक्स पॉजिटिव वाई, नेगेटिव एक्स नेगेटिव वाई, टेल मी किस डायरेक्शन में मूव करेगा? नेगेटिव वाई डायरेक्शन, विच इज द डायरेक्शन ऑफ द फील्ड, करेक्ट। लेकिन लेकिन ध्यान से अब बताओ जरा, अगर उसे इनिशियली कुछ वेलोसिटी दे दी तो क्या अभी भी उसका डायरेक्शन ऑफ मोशन नेगेटिव वाई होने वाला है? क्या अभी भी नेगेटिव वाई होने वाला है? टेल मी इन द चैट बॉक्स। यस महेश वॉग, आई एम गुड नाउ। अब जो मोशन होगा, व्हाट विल बी द पाथ, व्हाट विल बी द पाथ, व्हाट डू यू कॉल दैट पाथ? एग्जैक्टली, प्रोजेक्टाइल हो जाएगा। अब तुम्हारा पार्टिकल कुछ ऐसे मूव करके आएगा, राइट एवरीवन। अब जरा ऑप्शंस को पढ़ो। कैन आई से दैट इट विल ट्रैवल ऑलवेज अलोंग अ लाइन ऑफ फोर्स? नो, इट विल नॉट ऑलवेज ट्रैवल अलोंग अ लाइन ऑफ फोर्स। इट विल ट्रैवल अलोंग द लाइन ऑफ फोर्स इफ इट्स इनिशियल वेलोसिटी इज जीरो। नाउ टेल मी व्हाट इज द करेक्ट आंसर एवरीबॉडी इन द चैट बॉक्स। चैट बॉक्स में बताओ, व्हाट डू यू थिंक इज गोइंग टू बी द करेक्ट आंसर नाउ? यस एवरीवन, द करेक्ट आंसर इज नाउ, आई होप इट इज अंडरस्टूड, इज गोइंग टू बी ऑप्शन बी। उसको रेस्ट पे होना जरूरी है टू मूव अलोंग द लाइन ऑफ फोर्स इटसेल्फ। ठीक है, ये वाला बताओ फटाफट से। द फिगर शोज सम ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस करस्पॉन्डिंग टू एन इलेक्ट्रिक फील्ड। ये इलेक्ट्रिक फील्ड की लाइंस हैं, यहाँ पे ज्यादा स्पेसिंग है, ए और सी पे स्पेसिंग इक्वल है। सो व्हाट विल यू कमेंट अबाउट द स्ट्रेंथ ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड? टेल मी इन द चैट बॉक्स। कैन वी से इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए एंड सी विल बी इक्वल? ए और सी पे तो इक्वल होने वाली है। यस करेक्ट, एग्जैक्टली। लेकिन बी पे स्पेसिंग ज्यादा है, जितना इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस दूर होगी उतना इलेक्ट्रिक फील्ड वीक होगा। दैट इज व्हाई द करेक्ट आंसर इज ए एंड सी आर इक्वल बट दे आर मोर देन बी, राइट एवरीबॉडी। यस, करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी। वेल डन गाइस, वेल डन। ओके, नाउ दिस वन, इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू अ पॉइंट चार्ज, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम ग्रेविटेशनल फील्ड ड्यू टू अ पॉइंट मास स्टडी करते हैं। तो कैसे डिफाइन करोगे? देखो ध्यान से देखना, हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड को डिफाइन कर रहे हैं एज फोर्स एक्सपीरियंस्ड पर यूनिट चार्ज। मतलब ये कि इस चार्ज की वजह से एक 1 कूलम्ब चार्ज पे कितना फोर्स लगता है। ऐसा सोचो कि ये एक चार्ज है और यहां पे 1 कूलम्ब चार्ज रखा हुआ है, तो इनके बीच में आने वाला फोर्स अगर कैलकुलेट करो तो उस फोर्स को हम लिखेंगे एज के कैपिटल क्यू 1/r². ऐसा ही लिखोगे ना? इनके बीच में अगर डिस्टेंस r है तो 1 कूलम्ब चार्ज पे इसकी वजह से आने वाला जो फोर्स है दैट इज k q1 q2/r². इस फोर्स को हम नाम दे देते हैं e when this charge on which the force is applied is 1 कूलम्ब चार्ज। सो दैट इज why द इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी कॉल्ड as द फोर्स एक्सपीरियंस्ड पर यूनिट चार्ज। मतलब अगर ये चार्ज 1 कूलम्ब है तब तो डायरेक्टली k³/r² दिखाई देता है, लेकिन अगर ये चार्ज 1 कूलम्ब नहीं होता, मान लो ये कोई चार्ज q होता, तो अब तुम फोर्स लिख रहे होते k कैपिटल q स्मॉल q/r², तो इसमें k³/r² वाला पोर्शन अगर देखोगे तो f विल बी इक्वल टू e इंटू क्यू, इलेक्ट्रिक फील्ड कम्स आउट टू बी f/q। सिंपल सा तरीका याद रखने का, समझने का, वो ये है बच्चों, ध्यान से देखो और मुझे बताओ, ये दोनों E will be equal to F कब होगा? Can I say that E equal to F तब होगा जब Q का वैल्यू क्या हो जाएगा? E और F का वैल्यू इक्वल कब हो जाएगा? जब Q कितना हो जाता है? Small Q का वैल्यू कितना हो जाना चाहिए? 1 कूलम्ब। इसीलिए फोर्स पर यूनिट चार्ज, पर यूनिट चार्ज इज व्हाट वी कॉल एज द इलेक्ट्रिक फील्ड। सो लेट द चार्ज कैपिटल Q बी प्लेस्ड हियर एंड एट अ डिस्टेंस R, the force experienced per unit charge is what we define as the electric field, kq/r². Is that clear? अगर बात समझ में आ गई तो chat box पे जरा +1। Yes everyone, chat box पे +1 if you have understood।
the electric field due to a point charge Qq by R square. Yes, similar to Gm by R square, exactly. Yes guys, perfect. ठीक है, अगर एक से ज्यादा चार्ज हुए तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या निकालोगे? बिल्कुल वही प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन. ओके ओके बरानी, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन, मल्टीपल चार्जेस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल देंगे, वहां पे उन सबका रिजल्टेंट सॉल्व कर देंगे. क्लियर? वन मोर टाइम, प्लस वन इन द चार्ट बॉक्स अगर हमें ऑलरेडी समझ में आ रहा है तो. चैट बॉक्स पे प्लस वन फटाफट से हो जाए एवरीबॉडी. ये कर रहे होंगे हम लोग, दिस इज वेक्टर सम, ये कर देना है बस. अभी क्वेश्चंस भी देखेंगे इन ऑर्डर टू मेक आर अंडरस्टैंडिंग क्लियर. वेरी गुड गाइज, वेरी गुड, लवली. तो चलो आओ क्वेश्चन सॉल्व करें बिफोर वी रैप अप टुडे सेशन. ओके, देखो जरा. सो गाइज, what is the magnitude of a point charge due to which electric field 30 cm away from the magnitude has 2 newton per coulomb? Electric field is kq by r square. हमें electric field का value 2 दिया है, k का value हमें मालूम है 9 into 10 to the power 9, q हमें पता लगाना है और r का value दिया है 30 cm. उसे मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो आर हो जाएगा 0.3 मीटर्स. ठीक है एवरीवन, अरे होता है कभी कभी, अब सही है. ओके तो स्क्वायर करोगे तो 0.09 हो जाएगा. दैट मींस क्यू का वैल्यू हो जाता है, सही लिखा, 0.18 into 9 into 10 to the power, सॉरी डिवाइड होगा वो, तो ये हो जाएगा. इनफैक्ट मैं डिवाइड क्या, मैं सारे स्टेप्स एंड में ही सॉल्व करता हूं सो दैट इट लुक्स इवन मोर इजियर टू सिंप्लीफाई दिस. हैव यू गाइस गॉट दिस ऑलरेडी? ओके रजत, आई एम ग्लैड यू आर हैप्पी. ठीक है गाइस, तो Q का वैल्यू मुझे दिखाई दे रहा है 2 into 10 to the power minus 11 कूलम, ऑप्शन ए. कूल एवरीवन, गॉट इट, वेल डन. ओके नेक्स्ट वन. ठीक है, ऐसे तुम्हें हैंड रिटन सॉल्यूशंस तो मिल नहीं है, मैंने बताया था. अगला वाला क्वेश्चन देखो जरा एवरीबॉडी एंड ट्राई टू सॉल्व दिस. क्वेश्चन में बोला है the magnitude of electric field intensity E such that an electron placed in it would experience electric force equal to its weight. मतलब ये कि जो electric force है वो mg के बराबर है. Electric force is qE which is equal to mg. तो electric field क्या हो जाएगा? mg by q. But charge ka value kya hoga for an electron? It's going to be in terms of small e. So that is why mg by e is the value of the electric field. That means what? It is option B, the correct answer. Right everyone? Cool? Okay. वेरी गुड, वेरी गुड एवरीवन, वेरी गुड, कीप गोइंग, सॉल्व करते जाओ. ये हो गया हमारा आंसर, आ गया. अगला क्वेश्चन देखते हैं. हाँ भाई, अब ये वाला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन को पढ़ते हैं और समझते हैं एंड देन ट्राई टू आंसर इट. द डिस्टेंस बिटवीन, ओके व्हाट हैपेंड, कौन सा क्वेश्चन नहीं समझ में आया भाई? Are you talking about this one? Suman? Suman Tripathi? Are you talking about this one? Suman Tripathi? Riddhima? Are you guys talking about this one or iske agle wala? Are you guys talking about this one? Bhai, hum log ek electron ki baat kar rahe hai na. Haan, Q is equal to any. Q is equal to any. You are right. You are right, very right. बिल्कुल बिल्कुल,
ये q जो है वो n e ही होता है, बट n का वैल्यू कितना है, n का वैल्यू कितना है, कितने इलेक्ट्रॉन्स की बात हो रही है, हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स वी आर टॉकिंग अबाउट इस क्वेश्चन में, जल्दी से बताओ। तो बस यहां पे q की जगह पे क्या पुट कर दोगे, e, तो q की जगह पे e पुट कर दिया, n e ही लिखा है पर n का वैल्यू 1 है। ठीक है, अब समझ में आ गया सुमन त्रिपाठी रिद्धिमा, ओके वेल डन। चलो अगला क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चन पे टाइम देते हैं थोड़ा। इस क्वेश्चन में हमें बोला है द डिस्टेंस बिटवीन द टू चार्जेस 25 एंड 36 माइक्रो कूलम्ब इज 11 सेंटीमीटर, एट व्हाट पॉइंट ऑन द लाइन जॉइनिंग द टू द इंटेंसिटी विल बी जीरो। बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन है जिसपे अर्थ और मून का मास दे दिया, दोनों के बीच का सेपरेशन दे दिया और बोला कि इन दोनों के बीच में वो पॉइंट पता लगाओ जहां पे ग्रेविटेशनल फील्ड जीरो होती है दोनों की वजह से। ठीक है, तो यहां पे देखो, मान लो ये Q1 है, ये Q2 है और इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो 11 है, और मान लो Q1 जो है वो 25 वाला चार्ज है और Q2 36 वाला चार्ज है, इनके बीच में ऑब्वियसली इस चार्ज के पास में इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं, उल्टा हो गया, यहां कहीं इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा ऐसा मान लेते हैं। तो मान लो ये डिस्टेंस x है, तो बचा हुआ डिस्टेंस 11 माइनस x होना पड़ेगा, दोनों के बीच में डिस्टेंस x 11 था, तो मान लेते हैं q1 चार्ज से पॉइंट p पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होने वाला है, ep का वैल्यू जीरो होने वाला है, तो दैट पॉइंट इज एट द डिस्टेंस x, तो दूसरे चार्ज से वो डिस्टेंस 11 माइनस x हो जाएगा। ठीक है एवरीवन, दैट मींस व्हाट, अब मुझे क्या करना है, ep को जीरो करना है, ep को जीरो करना है, वो कब होगा, जब इलेक्ट्रिक फील्ड e1 एंड e2 दोनों के मैग्नीट्यूड्स इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, तो वो कर देते हैं, दैट मींस व्हाट, e1 इक्वल टू e2, दैट इज k q1 by x square equal to k q2 by 11 minus x square. So k gets cancelled. q1 is 25 microcoulomb. This is x square. This is 36 microcoulomb. 11 minus x ka square. Simplify. Dono taraf square root lete hain. So this is 5 by x equal to 6 by 11 minus x. That means 55 minus 5x equal to 6x. So 11x equal to 55. X comes out to be 5 centimeter from 25 microcoulomb charge. Did you guys get it? Huh? Everyone has option at a distance 5 centimeter from 25 microcoulomb charge. How many of you guys got this? Chat box पे बताओ मुझे. How many of you guys got this one? Tell me in the chat box, everyone. Okay, perfect, very good, very good. थोड़ी देर में session will end guys, don't worry, ठीक है? I think एक या दो questions और हैं हमें वो देखने बस, तो ये वाला हो गया, हमने solve कर दिया इसे। Now this one guys, ये वाला बताओ। हाँ, question में बोला है two point charges Q and minus 3Q are placed at some distance. If the electric field at the location of Q is E, then the location of minus root at minus 3Q, what will be the electric field? मतलब क्या? मान लो यहाँ चार्ज Q रखा है, यहाँ minus 3Q रखा है, इस पॉइंट को A, इस पॉइंट को B बोल देते हैं, तो electric field at Q, मतलब
electric field at A due to minus 3Q charge is given to us as E. ये हमें E बोला हुआ है, तो उस electric field का value क्या लिखोगे, K into 3Q by R square, ये लिखोगे. B पे रखा हुआ है जो charge है उसका electric field at point A आने वाला है. ओके एवरीवन परफेक्ट. तो अब क्वेश्चन में बोला पता लगाओ इलेक्ट्रिक फील्ड एट बी ड्यू टू प्लस क्यू चार्ज. पहले तो मुझे बताओ हम कौन सा ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं, विच ऑफ दी ऑप्शंस कैन बी एलिमिनेट, टेल मी इन द चैट बॉक्स विच ऑफ दी ऑप्शंस कैन यू एलिमिनेट. Tell me guys. Negative charge की वजह से electric field right side, positive charge की वजह से भी electric field right side आने वाला है. बताओ मुझे कौन सा option हम eliminate कर सकते हैं. देखो negative charge की वजह से electric field is towards the right side. And positive charge की वजह से भी towards the right side. That means दोनों electric field के direction same है. इसका मतलब option A and option C answer नहीं होने वाले. A और C answer नहीं हो सकते. In fact, D भी नहीं हो सकता. Answer cannot be answer D also. A C D को delete कर दो. Because they both have the same direction. This is electric field due to B. This is electric field due to A. ठीक है? तो electric field का value लिखते हैं K Q by R square. तो ये इसका one third हो गया. E dash. तो E dash जो है बच्चों, that comes out to be E by 3. Got it? Everyone? ये बात समझ में आई? ना? Direction same होंगे. डायरेक्शन सेम होंगे. ये नेगेटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज है. नेगेटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड टुवर्ड्स द चार्ज होता है. ओके एवरीवन ध्यान दो इस क्वेश्चन पे. नेगेटिव चार्ज की वजह से यहां पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है दैट इज टुवर्ड्स द चार्ज, और इस चार्ज की वजह से पॉजिटिव चार्ज की वजह से पॉइंट बी पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है दैट इज गोइंग अवे फ्रॉम द चार्ज. इस चार्ज को नजर रखना है. इसका इलेक्ट्रिक फील्ड देखूंगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन उसके ऊपर क्या है वो देखना पड़ेगा. अगर मैं इस चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड देख रहा हूं तो उसके वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किस तरफ जा रहा है वो देखना पड़ेगा. ओके पे अटेंशन, वापस से समझा रहा हूं, जरा ध्यान देना ना. दिस इज नॉट अबाउट न्यूटन्स लॉ, इट इज इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन विच वी आर टॉकिंग अबाउट. पे अटेंशन. दो पॉइंट चार्जेस हैं क्यू एंड माइनस थ्री क्यू. ठीक है, अगर हम पॉजिटिव चार्ज की बात करें तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन गोइंग अवे फ्रॉम द चार्ज होना चाहिए. डू यू गाइस अग्री? पॉजिटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी गोइंग अवे फ्रॉम द चार्ज. ये बात समझ में आती है सबको? ठीक है, और अब एक नेगेटिव चार्ज रख देता हूं जो है माइनस थ्री क्यू. तो नेगेटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी टुवर्ड्स द चार्ज. तो इस पॉइंट से भी देखूं तो ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आ रही होंगी. राइट एवरीवन, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस विल बी कमिंग लाइक दिस. इज दैट क्लियर? राइट, यस. So, पहले बात कर रहे हैं कि इफ दीज टू चार्जेस आर प्लेस्ड एट अ डिस्टेंस आर एंड लेट्स कॉल दिस पॉइंट ए एंड दिस पॉइंट एज बी. पहले पॉइंट ए पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी बात हो रही है. द फील्ड एट द लोकेशन ऑफ क्यू इज ई. दैट मींस व्हाट? इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए, इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए इज इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए. ये बताओ मुझे वो Q की वजह से होगा या माइनस थ्री क्यू की वजह से होगा? इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए विल बी बिकॉज ऑफ Q और माइनस थ्री क्यू. टेल मी दैट इन द चैट बॉक्स.
The electric field at point A will be because of Q or minus 3Q. ओके भाई, उसकी वजह से आने वाला इलेक्ट्रिक फील्ड इज गोइंग टू बी इमेजरेबल फॉर अस. सो वी कैन से दैट द इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी बिकॉज ऑफ माइनस थ्री क्यू. ओके एवरीवन, यस. यस. इसका इलेक्ट्रिक फील्ड एट दिस पॉइंट विल बी इमेजरेबल फॉर अस. तो ये पॉइंट की वजह से आर का वैल्यू ऑलमोस्ट टेंडिंग टू जीरो, दैट मींस दिस ओवरऑल वैल्यू विल बी टेंडिंग टू इंफिनिटी, कैन नॉट कैलकुलेट. राइट एवरीवन. तो ये मैं लिखूंगा के इंटू थ्री क्यू मैग्नीट्यूड वाइज बाय आर स्क्वायर. ये वैल्यू हमें ई दी हुई है. इज दैट क्लियर एवरीवन? ये बात समझ में आई अब तक? इस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड एट दिस पॉइंट K3Q by R square, ठीक है? Now, electric field at B, इस point पे electric field होगा Q की वजह से, और वो लिखा जाएगा KQ by R square, which is basically E by 3. इस electric field का 1/3 है, ठीक है? और direction तुम पहले ही देख चुके हो. दोनों ही केस में direction is towards the right side. Red वाला vector देखो, और ये black वाला vector देखो. दोनों के डायरेक्शन सेम है. दैट इज व्हाई द आंसर इज गोइंग टू बी ऑप्शन बी. इज दैट क्लियर एवरीवन? राइट प्लस वन इन द चैट बॉक्स इफ यू गाइस अंडरस्टूड. टेल मी इन द चैट बॉक्स क्विकली एवरीवन, जल्दी जल्दी. वेरी गुड गाइस, वेरी गुड. ठीक है, आंसर को इग्नोर करना यहां पे करेक्शन में कर दूंगा. दो क्वेश्चंस पे मुझे करेक्शन करने हैं. आई विल गिव दैट टू यू ऑल ऑफ यू गाइस क्विकली. एक और क्वेश्चन देखो जल्दी से. इक्वल चार्जेस क्यू आर प्लेस एट द वर्टाइसेस ए एंड बी. ठीक है, इसे ए और इसे बी बोल देता हूं. यहां पे मैंने क्यू चार्ज रखा, यहां पे भी क्यू चार्ज रखा, एंड द मैग्नीट्यूड ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एट सी इज टू बी फाउंड. तो बच्चों, इस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी गोइंग अवे, लेट्स कॉल इट ई. और इसकी वजह से भी इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी गोइंग अवे क्योंकि पॉजिटिव चार्जेस लिए हैं मैंने. व्हाट विल बी दिस एंगल, टेल मी क्विकली इन द चैट बॉक्स. ये एंगल का वैल्यू क्या होगा? व्हाट विल बी द एंगल थीटा? क्विकली जल्दी से चैट बॉक्स पे. यस, दिस एंगल इज गोइंग टू बी 60 डिग्री, नॉट 120. हर बार 120 नहीं आएगा यार, दिखाई दे रहा है एक्यूट एंगल है. ठीक है, तो अब हमें फाइंड आउट करना है द रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड. सो ई आर इज गोइंग टू बी ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2AB कॉस ऑफ 60 डिग्री. अरे अरे, दो बार ऑप्शंस क्यों दिखाई दे रहे हैं? इट्स ओके, दो बार ऑप्शंस दिख रहे हैं. तो ये हो गया ई स्क्वायर प्लस ई स्क्वायर. This is 2e square cos 60 is half. ये भी cancel हो गया. तो 3e square is the resultant का square. मतलब e resultant is root 3e, which is basically root 3 by 4 pi epsilon naught q by a square. मतलब what is the correct answer? Yes, everyone, the correct answer comes out to be option C. ठीक है, ऑप्शन सी हमारा आंसर आ जाता है. वेरी वेल डन एवरीबॉडी. ओके, नाउ द लास्ट क्वेश्चन. ये वाला क्वेश्चन तुम्हें आंसर करना है. दिस इज द लास्ट क्वेश्चन फॉर ऑल ऑफ यू गाइस. ओके, चार्जेस क्यू 2Q 3Q 4Q आर प्लेस एट द कॉर्नर्स हियर. हमें पता लगाना है व्हाट विल बी द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एट द सेंटर हियर. हमें डायरेक्शन पता लगानी है. ओके एवरीवन, आई विल बी टेकिंग संकल्प बैच. आई विल बी टेकिंग, माय बैच इज येट टू स्टार्ट बट आई विल बी टेकिंग.
डोंट वरी ओके यस। तो बच्चों यहां देखो Q और 3Q में अगर देखें तो इफेक्टिवली इस चार्ज को एलिमिनेट कर दो और इस चार्ज को 2Q लिख सकते हो, 2Q और 4Q में इसे एलिमिनेट कर दो और इसे 2Q लिख सकते हो। तो 2Q और 2Q चार्जेस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शंस और दोनों ही इक्वल चार्जेस हैं तो इनका जो रिजल्टेंट आएगा दैट इज गोइंग टू बी द डायरेक्शन ऑफ द इफेक्टिव इलेक्ट्रिक फील्ड विच इज पैरेलल टू बीसी parallel to CB. What do you think is the answer? Yes. Thank you, Barani. Thank you so much. It's okay. Those who will enjoy the session will be the only one who will be here. Okay? उन्हीं को पढ़ाना है और उन्हीं को पढ़ना भी है, बाकी के लोगों पे ध्यान नहीं देना है. Okay, everyone? Good. Jayesh, अभी batch का नाम नहीं final हुआ है बच्चा. Some Sankalp batch I'll be teaching. That is still not clear. Okay? Cool, everyone. Awesome. So this is the correct answer. How did you guys enjoy today's session? Yeah, aaj ka session jo hai, it comes to an end today here. Okay, electrostatics will go for 5 sessions. Uske baad mein DPP, previous year questions will be doing. Okay? Okay, now, before we wrap up, guys, yes, ye basic informations hain jo main clearly jaldi se share kar deta hoon tum sabke saath mein. What do you have to do? इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, सबसे पहले तो ये देखो द डीपीपी इज ऑलरेडी अपलोडेड देयर, ठीक है? तो डीपीपी के क्वेश्चंस ऑलरेडी अपलोडेड हैं, यू हैव टू सॉल्व देम। इस डीपीपी के सॉल्यूशंस नहीं ऐड हुए हैं, बट नेक्स्ट टाइम ऑनवर्ड्स यू विल आल्सो हैव द सॉल्यूशंस, ठीक है एवरीवन? ठीक है एवरीबॉडी, वी विल हैव सॉल्यूशंस आल्सो इन द डीपीपी। और यही डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो है ना बच्चों, यहीं पे तुम्हें सेशन पीडीएफ भी मिलेगा बाय द एंड ऑफ द डे अराउंड 10 o'clock एट नाइट वी अपलोड द सेशन पीडीएफ। इज दैट क्लियर एवरीवन? व्हाट इज डीपीपी? डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स आर डीपीपीज फॉर यू टू सॉल्व एवरी डे। हर सेशन के एंड में तुम्हें यहां पे एक डीपीपी हमेशा मिलेगा, वो डीपीपी तुम्हें सॉल्व करना है। ओके कूल एवरीबॉडी? ओके And यही session PDF भी होगा। उसके अलावा if you guys have not joined the Telegram group yet, यहाँ पे click करो, it will take you to a page जो पहली बार में बहुत बार open नहीं होता है, तो यहाँ click करना। ये देखो तुम्हें पूरा link अगर दिखाई दे रहा है तो देखो यहाँ पे तुम्हें ना https://t दिखाई देगा। वो जो t लिखा है ना बच्चों, उस टी को तुम्हें कंप्लीट वर्ड में कन्वर्ट करना है और तुम्हें लिख देना है टेलीग्राम। ओके तुम्हें क्या कर देना है, तुम्हें पूरा वर्ड लिख देना है टेलीग्राम। अरे चलो तो हम लिखेंगे उसे पूरा वर्ड यहां पे TELEGRAM एंड अ डॉट, ठीक है? पूरा वर्ड लिख दिया मैंने telegram.me/joinchat और एंटर, अपने आप ये पेज खुल जाएगा एंड देन यू विल बी एबल टू जॉइन। इज दैट क्लियर? टेलीग्राम ग्रुप यहां से ज्वाइन करो। अगर 2021 की जनता देख रही है, क्रैश कोर्स अगर ज्वाइन करना है तो वो लिंक भी यहाँ पे अवेलेबल है, क्लिक कर लो। यहां जाके यू हैव टू क्लिक ऑन बाय नाउ एंड यूज द कोड SMCC, you'll be able to join the crash course which has started on 5th of April with 6,000 rupees only. और बहुत से बच्चे starting में पूछ रहे थे about my sessions, तो मेरे sessions अगर join करने हैं तो pro subscription ले सकते हो, ठीक है? Click on this. Very soon I'll be starting my Sankalp batch here. So go for the year long program, proceed to pay and use my coupon code that is SMPRO. It will come down to 36,000 rupees. ये 36,000 rupees सिर्फ तुम्हारा May attempt तक के लिए valid नहीं है, तुम्हारे advance examination तक valid है. Comes down close to less than 3,000 rupees per month. So if you think this can create the difference in your JEE preparation, you want to attend my sessions or anyone else's session, you can attend any one of our sessions on Vedantu's pro platform. Okay, everyone. तो ये सबको समझ में आ गया?
Is that clear, everyone? So I hope you guys enjoyed today's session. अगर आज के session में मजा आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना, अपने 2022 फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, स्पेशली वो फ्रेंड्स जिनके साथ तुम अपने ड्रीम कॉलेजेस में जाना चाहते हो. और अगर चैनल पे नए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकॉन को प्रेस कर लेना, सो दैट व्हेनेवर योर मोगैम्बो कम्स लाइव यू गेट द नोटिफिकेशन. ओके एवरीवन, सो आई सी यू वेरी सून. एंड इन फैक्ट फॉर 2022 जनता, तुम लोगों के लिए मंडे को आई एम गोइंग टू कम अप विद स्टैंडर्ड टेम्पलेट टाइम टेबल्स फॉर यू टू स्टार्ट योर जेईई प्रिपरेशन एज आई प्रॉमिस यस्टरडे. ठीक है, सो स्टे ट्यून्ड टिल देन, टेक केयर, बाय बाय गाइस, लव यू ऑल.